किताब में हम इन पांच अनुभवों को देख सकते हैं। முதலாவதாக பெஹலாம் உன்னத பாட்டு மூன்றாவது அதிகாரம் நான்காவது வசனம் और श्रेष्ठ गीत तीसरा अध्याय का चौथा वचन। அவரை நான் என் தாயின் வீட்டிலும் என்னை பெற்றவளின் அறையிலும் கொண்டு வந்து விடுமட்டும் விடாமல் பற்றிக் கொண்டேன். இங்கே இந்த சுலமித்தியினுடைய அனுபவத்தை பாருங்கள். யஹா பர் சுலமித்தி கா அனுபவ கோ தேக்கியே, தன்னுடைய மனவாளனை தன்னுடைய வீட்டிலே அழைத்து வருவேன் என்று சொல்கிறார். வோ கேதே ஹே கி மே அப்னே துல்ஹா கோ அப்னே கர் லாவுங்கி। முதலாவது அனுபவம், பஹலா அனுபவ கியா ஹே, மனவாளனை வீட்டில் அழைத்து வரும் அனுபவம், துல்ஹா கோ கர் லானே கா அனுபவ, என் வீட்டிலே மேரே கர் பர் என் நேசருடன் மேரே பிராண பிரிய கே சாத் இந்த அனுபவம் அனுபவம் ஒவ்வொரு தேவ பிள்ளைகளுக்கும் முக்கியமானது। ஆம் பிரத்யேக் பரமேஸ்வர் கே வியக்திகளே அனிவாரிய ஹே। வீடு என்பது மிக முக்கியத்துவம் வாய்ந்தது। கோட்ரி கர் யானே பஹுத் அனிவாரிய சீஜ் ஹே। அந்த வீட்டிலே தான் நாம் வாழுகின்றோம் ஔர் உஸ் கர் பர் ஹம் வாஸ் கர்தே ஹே। குடும்பமாக நாம் வளர்கின்றோம் பரிவார் சமயத்தே ஹம் பல் ரஹே ஹே। வாழ்க்கையின் சகல காரியங்களும் அங்கே திட்டமிட்டு செய்யப்படுகின்றது ஔர் ஜீவன் கே ஹர் யோஜனா வஹாம் பர் கி ஜாதி ஹே। அந்த வீட்டிலே நம்முடைய நேசருக்கு என்ன பங்கு இருக்கிறது உஸ் கர் பர் ஹமாரே பிராண பிரிய கா கியா நம்முடைய மனவாளனை அந்த வீட்டிலே நாம எந்த அளவுக்கு ஈடுபடுத்துகிறோம் ஔர் ஹமாரே துல்ஹா கோ கஹன் தக் உஸ் கர் பர் ஹம் ஹிஸ்ஸா தேதே ஹே। என் வீட்டிலே மேரே கர் பர் என் நேசருடன் மேரே பிராண பிரிய கே சாத் இந்த அனுபவத்தை முதலாவது கவனியுங்கள் பஹலா இஸ் அனுபவ பர் தியான் தீஜியே। உங்கள் வீட்டிலே இயேசு இருக்கிறாரா கியா ஆப்கே கர் பர் இயேசு மசி ஹே। உங்கள் வீட்டின் காரியங்களில் இயேசு கிறிஸ்து ஈடுபடு ஆப்கே கர் கே மாம்லே மே பிரபு இயேசு மசி ஷாமில் ஹே। நாம் அந்த அனுபவத்தை வாஞ்சிக்கிறவர்களாய் காணப்பட வேண்டும் ஹம் இஸ் அனுபவ கோ சஹனா சாஹியே। என் வீட்டில் இயேசு இருக்க வேண்டும் கி மேரே கர் பர் இயேசு ஹோனா ஹே। என் வீட்டினுடைய ஒவ்வொரு காரியங்களிலும் இயேசு ஈடுபட வேண்டும் மேரே கர் கே ஹர் ஏக் மாம்லே மே இயேசு மசி ஷாமில் ரஹனா ஹே। அல்லேலூயா அல்லேலூயா। சங்கீதக்காரனாகிய தாவீது அதை மிகவும் விரும்பினார் பஜன்கார் தாவூத் நே இஸ் பாத் பர் அதி பிரீதி ரஹா। 101ஆம் சங்கீதத்திலே பஜன் சங்கா 101 மே இரண்டாம் வசனத்தில் நாம் பார்க்கும் பொழுது दूसरा வசனம் जब हम देखते हैं उत्तममान வழியிலே விவேகமாய் நடப்பேன் எப்பொழுது என்னிடத்தில் வருவீர் என் வீட்டிலே உத்தம இருதயத்தோடு நடந்து கொள்ளுவேன் இங்கே தன்னுடைய வீட்டிலே நேசர் எப்பொழுது வருவார் என்ற வாஞ்சையோடு அவர் வாழ்கிறார் यहां पर मेरा प्राण प्रिय मेरा घर कब आएगा ये चाहत के साथ वो जी रहा है। என் வீட்டிலே நீர் எப்பொழுது வருவீர் கி तू मेरा घर कब आएगा எப்பொழுது வேண்டுமானாலும் நீர் வரலாம் चाहे कब भी तू चाहे आ सकते हो। ஆவலோடு காத்திருக்கிறேன் मैं बड़ी चाहत के साथ बाट जो रहा हूं அதுவே என் வீட்டை அதற்கு தகுதியாய் வைத்திருக்கிறேன் इसलिए मैंने अपने घर तेरे आने के लिए तैयार रखा हूं। என் வீட்டிலே நான் उत्तम இருதயத்தோடு நடந்து கொள்கிறேன் मैं अपने घर में मन की कराई के साथ चलता हूं। ஏனென்றால் திடீரென்று நீர் வந்து விடுவீர் क्योंकि तो अचानक आ जाएगा। हालेलुया हालेलुया। சில வீடுகளுக்கு நாம் திடீரென்று போய் விட்டோம் என்றால் अगर हम किसी घर में अचानक चले जाते हैं பாஸ்டர் கொஞ்சம் வெயிட் பண்ணுங்க तो क्या कहते घर वाले பாஸ்டர் जरा सा रुकिए ஓடி போய் விளக்குமாறு எடுத்து வீட சுத்தம் பண்ணி கொண்டிருப்பார் वे गाय गाय में जाएंगे और झाड़ू लेकर घर की साफ सफाई करेंगे அப்புறம் அங்க அங்க பொருட்கள் எல்லாம் எல்லாம் எடுத்து ஒழுங்கு பண்ணி கொண்டிருப்பார் फिर उसके बाद यहां वहां पड़ी हुई चीजों को मरम्मत करने लगेंगे और बात சொல்லிட்டு வர கூடாதா பாஸ்டர் और कह पूछेंगे क्या पास्टर आप पहले क्यों नहीं बताएं अभी சொல்வார்கள் ऐसे बताते हैं அவர்கள் ஆயத்தம் இல்லை कारण वे तैयार नहीं थे। பார்க்கலாம் சங்கீதக்காரர் சொல்கிறார் लेकिन देखिए भजनकार कहता है எப்பொழுது என்ன வீட்டில் வருவீ कि तू कब मेरा घर आएगा நான் उत्तम இருதயத்தோடு நடந்து கொள்ளுவேன் मैं कराई मन के साथ चलूंगा। இயேசு இந்த டேட்ல வருவேன் சொன்னார்னா எல்லாரும் ஆயத்தமாயிடுவார் अगर मान लीजिए இயேசு மசி ஆने का तारीख कह दिया तो सभी लोग तैयार हो जाएंगे ஆனால் அவர் சொல்லாமல் வருகிறார் लेकिन वो बताए
நாயகன் ஆயேகா அவருடைய எப்படியா சீக்கிரத்தா போய் வருகையின் நாளை அறியலாம் என்று பார்த்தால் அவர் எனக்கே தெரியாதுன்னு சொல்லிட்டார் அவரு கொய் கொய் சோச்சா கி குப்த் மே ஜாகர் உஸ்கே ஆகமன் கே தின் கோ மே ஜான் லூ லேக்கின் பிரபு நே ஸ்பஷ்ட் கே தியா கி மே குத் நஹி ஜானூ அவர் பிதா ஒருவருக்கு தான் தெரியும் என்று சொன்னார் அவர் சாஃப்ட் தோர் சே கே தியா கி கேவல் பிதா ஹி ஜானே திடீரென்று வருவா அச்சானக் ஆயேகா ஹalleluya ஹalleluya வருகை மட்டுமல்ல நா கேவல் உஸ்கே ஆகமன் நம்ம வீட்டில் வருகிற வருகையும் அப்படி தான் இருக்கு வரந்து உஸ்கே ஹமாரே கர் கா ஆனே கா ஸ்திதி பீ இசி பிரகார் ஹி ஹோகி ஒரு நாள் இது மாதிரி ஒரு உஷ்ணமான வேளையிலே ஏக் தின் இஸ் பிரகார் கி ஏக் கிஷ்ம சமய பர் ஆபிரகாம் அப்படியே வீட்டு கூடார வாசல் இருக்கும் போது ஏக் துக் கால் மே ஜப் அப்னே தம்பூ கே பாஹர் அப்ராம் பைட்டா ரஹா தா திடீர் ரெண்டு தேவன் வந்துவிட்ட தப் அச்சானக் பரமேஸ்வர் ஆ கயா ஹalleluya ஹalleluya திடீர் ரெண்டு சொல்லாமலே வந்துவிட்ட அச்சானக் பினா பதாயே ஆ கயா ஆனால் ஆபிரகாமும் சாராளும் மிக சிறப்பானவர் லேக்கேன ஆபிரகாம் அவர் சாராய் வே காஸ்தே உடனே ஆகாரம் எல்லாம் ரெடி பண்ணி கொடுத்து உபசரித்தார் உன்னை துரந்து போஜன் வகர தயார் करके उन्हें सत्कार किए சில சகோதரிகள் வருத்தப்படுவார் कुछ बहन लोग शोकित होते हैं இது அன் டைம்ல கெஸ்ட் வந்தாச்சுனா अगर अचानक कोई अगर अतिथि आ गए होटल போய் தா வாங்கி கொடுங்க तो कहते कि अब होटल में जाकर इन्हें खिला दीजिए இப்போ இது கூட்டிட்டு வந்தீங்க अब इस वक्त इन्हें क्यों लाया சாரால்ட அந்த பிரச்சனையே கிடையாது लेकिन सराय के पास ये समस्या है नहीं அந்த நேரத்துல அவர்கள் உடனே பணிவிடை செய்ய ஆயத்தமா இருந்தார் समय पर भी तुरंत सत्कार करने के लिए तैयार हो गए அதனால அவர்கள் பெற்ற பாக்கியம் और जिस कारण उन्हें जो सौभाग्यता मिली எத்தனையோ வருஷமா அவருடைய குடும்பத்தில இருந்த குறைபாடு அன்றைக்கு ஒரு வாக்குத்தத்தினால் நிறைவேறி ऐसी सौभाग्यता उन्होंने प्राप्त किया जो कई सालों से उनके घर पर जो कमी घटी थी उस दिन में उन्होंने ये प्राप्त कर लिए हालेलुया हालेलुया लो नाला अंडो தருவேன் உனக்கு பிள்ளை தருவேன் சொல்லிட்டா இருந்தாரு और काफी दिनों से प्रभु उन्हें वादा करते रहा कि मैं तुझे संतान दूं और அன்றைக்கு வீடு தேடி வந்து लेकिन उस दिन उनके घर डोंट कराया और उर्पव काल திட்டते और एक मुलाकात करने आऊंगा और तू तेरे पास एक पुत्र होगा हमारे वीट के यीशु वंदा वरंगई वारवे माता हमारे घर पर जब भी प्रभु यीशु मसीह आए वो खाली हाथ नहीं आएगा और अब्राहम वीट போனா அவனுக்கு இருந்த முக்கியமான குறைபாடை அகற்றினார் जब परमेश्वर ने अब्राहम के घर गया तब उसके लिए जो भयानक घटना घटी थी उसे निपटा दिया पुत्र भाग्यम கொடுத்தார் उसे पुत्र संतान प्रदान की ये यार पुत्र भाग्यम இல்ல என்று வேதனையோடு இருக்கிறீர்களா और यहां पर बैठे हुए कोई ऐसे दुख में हो कि मुझे पुत्र संतान नहीं कवले पड़ाद चिंता ना करें यीशु वाल कूड़ा का कार्य ஒன்றும் இல்லை क्योंकि यीशु मसीह से अनहोना कुछ भी नहीं है कवले पड़वदनाल पुत्र भाग्यम கிடைக்காது और चिंता करने से पुत्र संतान प्राप्त नहीं हो सकती இது விசுவாசிக்க வேண்டும் परंतु आप विश्वास कीजिए विश्वासத்தினால் சாராள் பிள்ளை பெற்றாள் विश्वास करने से சாராய் बच्चे को जन्म दिया கர்த்தர் எனக்கு ஒரு சந்ததியை தருவார் என்று நீங்கள் விசுவாசிக்க வேண்டும் आप विश्वास करना चाहिए कि सचमुच परमेश्वर मुझे एक संतान प्रदान करेगा विश्वासத்தினால் पुत्र भाग्यம் பெறலாம் विश्वास जरिए आप पुत्र को जन्म दे सकते हैं हालेलुया हालेलुया मलडिया இருந்த தன் மனைவிக்காக ஈசாக்கு விண்ணப்பம் பண்ணினார் और ஈசாக் ने अपनी बांझ स्त्री के लिए प्रार्थना किया அந்த ஜெபத்தினாலே கர்த்தர் அவளுக்கு பிள்ளை கொடுத்தார் और उसके प्रार्थना के जरिए परमेश्वर ने उसे पुत्र संतान दी हालेलुया हालेलुया அன்னாள் மிகவும் அழுது ஜெபித்தாள் அன்னா बहुत அசுபாக कर प्रार्थना की இருதயத்தை ஊற்றி ஜெபித்தாள் अपने हृदय को उंडेल करके प्रार्थना किया அன்றைக்கு அவளுக்கு ஒரு मनोवा कुटुंबम देव दर्शनम பெற்றார்கள் और मनोवा के घराने परमेश्वर का दर्शन पाए पुत्र भाग्यम அவர்களுக்கு கிடைத்தது तब उन्हें पुत्र संतान प्राप्त हुई जकरिया दर्शनम பெற்றார் जकरिया ने दर्शन पाया था அவளுக்கு நீண்ட காலம் பிள்ளை இல்லை அந்த குறைபாடு நீங்கினது और लंबी दिनों से वो निर्वंश था अब ये कमी दूर हो गई बाइबल में भी इतने एग्जांपल्स கொடுக்கப்பட்டிருக்கிறது बाइबल में इस प्रकार बहुत सारे उदाहरण दिए गए हैं இந்த காலத்தில் பிள்ளை இல்லாதவர்களுக்கு கர்த்தர் पुत्र भाग्यம் கொடுத்திருக்கிறார் சோ இந்த दिनों में जो कोई बिना संतान के थे परमेश्वर उन्हें भी संतान दिए हैं தேவனால் கூடாத காரியம் ஒன்றுமே இல்லை क्योंकि हमारा परमेश्वर से अनहोना कुछ भी नहीं है சிலர் இதற்காக ரொம்ப ட்ரீட்மென்ட்கள் எடுக்கிறார்கள் कुछ लोग इस विषय के लिए बहुत चिकित्सा प्राप्त करते हैं சொல்லுகிறது நான் கேட்டிருக்கிறேன் और
कुछ लोगों की कहने की बातों को मैंने सुना है। अय्या पुत्र भाग्यத்துக்காய் ட்ரீட்மென்ட் எடுத்து எடுத்து இப்ப சரீரமெல்லாம் கெட்டு போயிடுச்சு। अय्या पुत्र संतान प्राप्त होने के लिए हमने इतनी दवा लिया है कि हमारे शरीर बर्बाद हो गई है। இருந்த நிலைமைக்கு இப்ப ரொம்ப மோசமா இருக்கு। अब शरीर बहुत कमजोर भी हो गया है। எனக்கு அது வாய்ப்பே இல்லைன்னு சொல்வாங்க। अब कहेंगे कि अब मेरे लिए ऐसा संभव नहीं है। ஆனால் நம்முடைய தேவனால் எல்லாம் கூடும். परंतु हमारा परमेश्वर से सब कुछ संभव है। हालेलुया हालेलुया। இத்தனை பேருடைய வாழ்க்கையில நான் பார்த்திருக்கேன். और कई सारों का जीवन में मैंने देखा हूं। தேவன் அற்புதம் செய்கிறவர். परमेश्वर चमत्कार करता है। என்னோட ஒரு அசிஸ்டன்ட் பாஸ்டர் குடும்பம் இருந்தார்கள். और मेरे साथ एक सहसेवक के परिवार थे। அந்த சகோதரிக்கு டாக்டர் சொல்லிட்டாங்க நீங்க வந்து அந்த மாதிரி ஒரு கேரியிங்க்கு வர வரக்கூடாது உங்களுக்கு பெரிய உயிருக்கே ஆபத்து உங்களுக்கு பிள்ளை வேண்டாம் அப்படி சொல்லிட்டாரு। और उस भाई से डॉक्टर ने स्पष्ट कह दिया कि गर्भधारण तुम कर नहीं सकता, ऐसा अगर हो भी जाए तो तुम्हारे प्राण का खतरा हो जाएगा। और कत्तर जपते केटा परंतु परमेश्वर ने प्रार्थना सुना। இன்னைக்கு ரெண்டு பிள்ளைகள் அவங்களுக்கு இருக்காங்க। आज उन्हें दो बच्चे हैं। ரெண்டு நார்மல் டெலிவரி और दोनों सामान्य डिलीवरी हुआ। हमारे देवन अल्लाह क्योंकि हमारा प्रभु बल्ला है। हालेलुया हालेलुया सर्वबल्लभ वो सर्वशक्तिमान है। சாலாடு கற்புதம் செய்தவர் உங்களுக்கு அற்புதம் जिसने सराय के लिए चमत्कार किया वो तुम्हें भी चमत्कार करेगा। और जो परमेश्वर रेबेकाय के लिए चमत्कार किया वो तुम्हें भी करेगा। देवन परमेश्वर जिसने हन्ना पर दया किया वो परमेश्वर तुम्हें भी दया प्रदान करेगा। विषय क्या आप एक विषय जानते हैं? पिल्ला इलाम वेदना पट्टे कड़ाई से पिल्ला पट्टे और जो कोई लोग जिन्हें पुत्र संतान नहीं होती आखिर देर में जो संतान होता है पेट पिल्ले मेपी मनि उनके जन्माए हुए संतान आखिर महा व्यक्ति बन जाते हैं। अन्ना एवलो वेदना पट्टे पेटेड़ते पुल्ले सामुवेल मगापरिय तलेवा और हन्ना जो बड़ी दुख उठाकर पीड़ा उठाकर जन्म दी थी वो संतान सामुवेल आखिर महापुरुष बना था। मनोवा कुटुंब अवलो कातरंद पेटार्गल और பெரிய சிம்சோனை பெற்றார் और मनोवा के परिवार वाले ने बहुत दिनों तक प्रतीक्षा किए आखिर जब जन्म दिए तब बहुत बड़ा सिम्सोन को जन्म दिए। जकरिया एलिजाबेथ कुटुंब நல்ல ஊழியம் செய்தார்கள் ஆனால் पुत्र भाग्यம் கிடைக்கல और जकरिया एलिजाबेथ के घराने वे बेहतरीन सेवकाई निभाए लेकिन उन्हें पुत्र संतान नहीं थी। கடைசில அவர்கள் பெற்றெடுத்த புள்ள யோவான் ஸ்நாபகன் மகா பெரியவர் परंतु आखिर उन्होंने जिस बच्चे को जन्म दिया யோனா பப்திஸ்மா கேலானே जाने वाले को वो आखिर एक बड़ा भविष्यकर्ता बना। அதனால உங்களுக்கு காலதாமத ஆகிறதுன்னா ஏதோ ஒரு விசேஷித்த ஆசீர்வாதத்தை தான் கர்த்தர் வைத்திருக்கிறார். இதிலே समझ लीजिए अगर आपके लिए भी देर हो रहा है तो जान लेना कि परमेश्वर आपके लिए बहुत बड़ी आशीष को रखा है। அவரே पुत्र பாக்கியம் இல்லைன்னு சொல்லி நீ கவலைப்படக் கூடாது। இதிலே पुत्र संतान ना होने के कारण चिंता ना करें। அனவன மனைவி சேர்ந்து ஜெபம் பண்ண வேண்டும். परंतु पति पत्नी दोनों मिलकर के प्रार्थना करना चाहिए। ஒருவரே குறை சொல்லி கொண்டிருக்கிறார். एक दूसरे पर बल्कि दोष नहीं लगाना। யாக்கோபு ராகேல் குடும்பத்தை போல और யாக்கோபு ராகேல் परिवार के समान। அவ சொல்றா எனக்கு பிள்ளை கூட இல்லனா சாகறேன். वो कहती है यदि तू मुझे बच्चा दे वरना मैं मर जाऊंगी। அவ சொல்றா உனக்கு பிள்ளை கொடுக்க நான் என்ன தேவனா? तब उसने क्या जवाब दिया? तुझे बच्चा देने के लिए तोड़ी मैं ईश्वर हूं। पूरी சண்டை போடுறதனால ஒன்றுமாக इस प्रकार झगड़ने से कुछ नहीं हो सकता। அவளை பட்டு அழுது கொண்டிருப்பதனால ஒன்றுமாக और चिंता करके विलाप करने से कुछ हो नहीं सकता। ஒரு விஷய ஒரு மருத்துவர் சொன்னார். एक बार एक डॉक्टर ने कहा அந்த கவலை பட்டா வந்து புத்திர பாக்கியத்துக்கு ரொம்ப தடை என்று சொன்னார். கி चिंता करने पर संतान होना मुश्किल हो जाएगी। ஏனென்றால் அந்த நம்முடைய சரீரத்திலே ஒவ்வொரு உணர்ச்சிகள் வெளிப்படும்போது அதற்கேற்ற சில சுரப்பிகளிலிருந்து சில அந்த சில கிளான்ஸ்ல இருந்து அந்த திரவங்கள் சுரக்குமா? क्योंकि हमारे शरीर के विभिन्न अंगों से विभिन्न होश के कारण विभिन्न प्रकार के कुछ द्रव हमारे ग्लैंड में से उगते हैं। நம்ம சந்தோஷப்படும்போது சில கிளான்ஸ் வேலை செய்யும். जब हम मगन होते हैं तब हमारे ग्लैंड्स कुछ ग्लैंड्स कार्य करेंगे। கவலைப்படும்போது இன்னும் சிலது வேலை செய்யும். जब हम चिंता में शामिल हो जाते हैं तब हमारे दूसरे ग्लैंड्स कार्य करेंगे। அதிகமாக அந்த அந்த ஃப்ளூயிட்ஸ் வந்து சுரக்குமா? इस प्रकार ज्यादा करके अतिरिक्त द्रव वहां से उगने लग जाएंगे। कवले पड़ने बोले तो सुरक्षित रहते और चिंता के कारण जो निकलता है पुत्र भाग्य तो गड़न जला ना था वो पुत्र संतान के लिए रिकॉर्ड बनेगी। तो पारंगल बाइबल उन सोलो तो नहीं कवले पड़ा दे रंगल तो देखिए बाइबल भी स्पष्ट बतलाती है कि तुम चिंता ना करें। इन मर्तवर उन सोलो करा रहे हैं कवले पड़ा रहे होंगे उन सोलो और वैद्यों की सलाह भी यह है कि तुम चिंता ना करें। कवले इन बोले रंबो आशीर्वाद गले तड़े पड़ना गुड़ी और विषय और चिंता ऐसी चीज है जो बहुत सारे आशीष को रोक देती है। कवले
கவலைப்படக்கூடாது இஸ்லே சிந்தனை करना அந்த நேரத்திலே ஜெபிக்க வேண்டும் बल्कि चिंता के समय पर प्रार्थना करना है கவலையான சிந்தனை வந்து விட்டதென்றால் मान लीजिए अगर चिंता में घेर लिया तो உடனே ஜெபமாக மாற்றுங்க तुरंत उस चिंता को प्रार्थना में तब्दील कर लीजिए அந்த கவலை அப்படியே தேவனிடத்திலே சொல்லி और उस चिंता को तुरंत परमेश्वर के सामने रख दीजिए நம்ம மனசுக்குள்ள வச்சத உருட்டி கொண்டே இருக்க விடுங்க हम अपने मन में रखते हुए हैरान नहीं होना पुत्र பாக்கியத்துக்கு மட்டுமல்ல ना सिर्फ पुत्र संतान के लिए ये விஷயத்துக்கும் கவலைப்படக்கூடாது परंतु किसी भी मामले के प्रति चिंता नहीं करना है विश्वासिगलुक्कु नल्ल नंबिक्कै इरुक्कु और विश्वासियों को एक बड़ी आशा होनी चाहिए देवनाल कोडार कार्यम कि मेरा परमेश्वर से अन्न होना कुछ भी नहीं और எனக்கு குறித்ததே ஏற்ற வேளையில் செய்து முடிப்பு उसने जो कुछ मेरे लिए नियुक्त किया है निर्धारित समय पर पूरा करेगा நான் மற்றவளை போல கவலைப்பட மாட்டேன் इसलिए मैं भी दूसरों के समान चिंता नहीं करूंगा இது ஒன்றுக்கும் கவலைப்படாமல் और किसी भी बात का चिंता ना करें எல்லாவற்றை குறித்து உங்கள் விண்ணப்பங்களை परंतु हर बातों की विषय पर तुम्हारी विनती को स्तोत्रத்தோடு கூடிய ஜெபத்தினாலும் வேண்டுதலினாலும் தேவனுக்கு தெரியப்படுத்து ஸ்துதி के साथ धन्यवाद के साथ अपनी विनती को परमेश्वर के सामने रख दीजिए பைபிள் தெளிவாக சொல்லுகிறது பைபிள் ஸ்பஷ்ட बतलाती है பிலிப்பியோ 4:6 இல்ல பிலிப்பியோ का पत्र 4:6 में तुम किसी भी विषय पर चिंता ना करें ஆனால் எல்லாவற்றையும் விண்ணப்பங்களாய் செலுத்த வேண்டும் परंतु हर विषय को विनती के तौर बता दीजिए கவலைகளை விண்ணப்பங்களாய் மாற்ற நீங்கள் படித்துக்கொண்டால் சந்தோஷமாக வாழலாம் अगर आप चिंता को विनती में बदल लेंगे तो आप खुशहाल जीवन बिता सकते हैं हालेलुया हालेलुया अब्राहम வீட்டிலே கர்த்தர் வந்தார் ठीक है अब्राहम के घर पर परमेश्वर आया पुत्र भाग्यते கொடுத்தார் उन्हें पुत्र संतान प्रदान किया சகை வீட்டிலே இயேசு வந்தார் சகை के घर पर प्रवेश आया रक्षிப்பை கட்டளையிட்டார் உத்தார उन्हें प्रदान किया बेतानिया मार्था மரியாள் வீட்டிலே இயேசு சென்றார் बेतानिया के मार्था மரியம் के घर पर இயேசு गया செத்து நாலு நாளாய் போன லாசருவை உயிரோடு எழுப்பி கொடுத்தார் तब मरा हुआ 4 दिन हो चुका उस लाजर को लाश को प्रभु ने जीवित किया पेद्रो मामी वीट के यीशु போனார் और पत्रुस के सांस के घर में प्रवेश हो गया तुम्हें जुरतनाल पड़ते अवले तूकी एलुप्पो भयानक बुखार से पीड़ित थी उसे प्रभु ने चंगा कर दिया எந்த வீட்டுக்கு இயேசு போனாலும் வெறுங்கையா போனதே இல்லை चाहे किसी भी घर पर प्रभु यीशु मसीह क्यों ना जाए खाली हाथ नहीं जाते ये तो मुख्यमा வேணுமா அதை கொண்டு போகிறார் परंतु उनके लिए जो आवश्यकता चीज है उसे ले जाते यीशु நம்முடைய வீட்டில் வந்தால் நமக்கு நிறைவு உண்டாயிருக்கும் जी हां यीशु मसीह हमारे घर पर आने पर हमें बरकत प्राप्त होगी நம்ம வீட்ல சொந்தக்காரங்க வரணும்னு ஆசை பண்றோம் आज हम चाहते हैं कि हमारे घर पर रिश्तेदार पधार करें நண்பர்களை அடிக்கடி கூப்பிடுறோம் हम चाहते हैं कि बार-बार हमारे मित्रों को बुलाएं பலர் வரணும்னு விரும்புறோம் हम चाहते हैं कि कई सारे लोग हमारे घर पर पधार करें பாஸ்டர் வரணும்னு விரும்புறோம் हम चाहते हैं कि பாஸ்டர் हमारे घर पर आएं பெரிய பாஸ்டர் வரணும்னு விரும்புறோம் हम चाहते हैं कि वरिष्ठ பாஸ்மான் हमारे घर पर पधार करें இயேசு வரணும்னு விரும்பறீங்களா लेकिन क्या आपने कभी चाहा कि यीशु आपके घर पर आए हालेलुया हालेलुया அதை விட்டு விடக்கூடாது इसे आप छोड़ ना दीजिए வீட்டில் யார் வந்தால வரட்டால இயேசு வர வேண்டும் சாஹே हमारे घर पर कोई आए या ना आए परंतु यीशु आना चाहिए यीशु வந்தால் எல்லாம் உண்டு क्योंकि यीशु मसीह आने पर सब कुछ प्राप्त होगी हालेलुया हालेलुया வீட்டில் அத்தனை பிரச்சனைக்கு காரணம் இயேசு இல்லாததா हमारे घर का हर एक समस्या का कारण यीशु ना होने के कारण है कन्वेंशन போகும்போது இயேசுவை கூட்டி கொண்டு போங்க इसलिए इस कन्वेंशन से लौटते समय यीशु मसीह को अपने साथ ले जाइए यीशुோடு ஒரு மனவாட்டியும் உறவு உங்களுக்கு வரட்டும் இயேசு के साथ जैसे दुल्हा के साथ संबंध है वो संबंध आप क्या बन जाए இந்த மனவாளி சொல்லுகிறது போல இயேசுரை என் வீட்டுக்கு நான் அழைத்து சென்றேன் और जिस प्रकार दुल्हन कहती है कि मैं अपने प्राण प्रिय को अपने घर में ले गई हालेलुया हालेलुया என் வீட்டில் உத்தம இருதயத்தோடு நடந்து கொள்வேன் और मैं अपने घर पर करी मन के साथ चलूंगी இயேசு நம்ம வீட்ல வந்தால் क्योंकि अगर यीशु हमारे घर पर आ गया அந்த இடம் பரிசுத்தமா இருக்கணும் तो वो स्थान पवित्र होना चाहिए और பிரியமில்லாதலாம் செய்ய கூடாது उसके अप्रिय कामों में शामिल नहीं होना है संगीत 101:2 भजन संहिता 101:2 என் வாழ்க்கையை சுத்திகரித்த ஒரு வசனம் मेरे जीवन को शुद्ध किया हुआ वचन है என் வாலிபத்திலே நான் கர்த்தருக்குள் வந்த பொழுது मैं अपने जवानी में जब परमेश्वर में आया என்னுடைய வீட் அறையிலே तब मैं अपने घर के कोठरी में நான் ஒரு நாள் பைபிள் வந்த வசனம் 101 संगीत வாசித்து கொண்டிருந்த பொழுது मैं एक दिन जब बाइबल पढ़ते दौरान जब भजन संहिता 101 पढ़ रहा था पर என்னோடு பேச தொடங்கினார் तब परमेश्वर ने मुझसे बातचीत करने लगा उन வீட்டிலே இப்பொழுது இயேசு வந்தால் எப்படி இருக்கும் कि अब तेरा घर पर प्रभु यीशु आ जाए तो क्या होगा அப்ப நான் சிந்திக்க ஆரம்பிச்சேன் तब मैंने सोचने लग गया ஏ ரூம்லே இயேசு வந்தா எப்படி இருக்கும் अगर मेरा कमरे में यीशु आ जाए तो क्या होगा मैं பார்த்தா எல்லாம் சினிமா நட்சத்திரங்களோட போஸ்டர்ஸ் இருந்துச்சு क्योंकि वहां पर क्या था सिनेमा के अभिनेत्रों की तस्वीर लगाए हुए थे क्रिकेट वीरர்களுடைய போட்டோஸ் और क्रिकेट की
खेल वीरों का तस्वीर लगाए गए थे उड़ने कलटी विटे तुरंत मैंने सारा तस्वीर हटा दिया और मैंने सोचा अगर यीशु आएगा तो देखेगा तो क्या लगेगा रूम तो ये सारी चीज मेरे कमरे में होना नहीं चाहिए सिनेमा पार्ट सीडी कैसेट्स और सिनेमा गीत के सब सीडी कैसेट थे रिकॉर्ड पड़ी क्रिश्चियन पार्टा मार आरम्भ और उन तमाम कैसेट को ले गया और ईसाई गीत में तब्दील कर दिया इन वचनों में मर रूप पड़ते ये वचन ने मेरी रूपांतर करा दिया मेरा घर पर अगर यीशु आए ये पड़ी रखा तो क्या होगा நீங்க வீட்ல போறவன சிந்திச்சு பாருங்க आप भी अपना घर जाने पर सोचिए என் வீட்டில் இயேசு வந்தால் எப்படி இருக்கும் कि अगर मेरा घर में यीशु आएगा तो क्या होगा இதெல்லாம் அவர் பார்க்க விரும்புவாரா क्या ये तमाम चीजों को प्रभु यीशु देखना चाहेगा சுகிற பொருள் எல்லாம் அவர் பார்த்தா சந்தோஷப்படுவாரா और मैंने जो भी वस्तु रखा हूं उन वस्तुओं को देखकर क्या प्रभु यीशु मसीह प्रीति होगा இந்த பொருள் ஏதாவது கள்ளத்தனமா வந்தது இருக்குதா क्या मेरी सारी वस्तुओं में कुछ ऐसी वस्तु है मैंने लूट कर लाया हूँ यार वंचित वांगना या ऐसा कुछ वस्तु है जो मैंने किसी को ढक कर लाया हूँ तवरान वड़ील वंद वर्मानंगल इरुकरदा या गलत रीति से आया हुआ कुछ आमदनी है अभी ना यीशु एपड़ी अंगे संतोष मार के मुड़ियो अगर ऐसा हो तो यीशु मसीह वहाँ पर मगन कैसे हो सकता है अगर घर पर कुछ भी छोटी या बड़ी बात अगर झगड़ते हैं हालेलुया हालेलुया यार यारो चंडे उंडाकुवांगे और फलाना फलाना व्यक्ति झगड़ा उत्पात करते हैं यीशु चंडे तुरतुगिरव लेकिन यीशु मसीह झगड़ा को दूर करता है विश्वासी சொல்ற நீங்களே चंडे उंडाकुर आला இருந்தா लेकिन आप जो विश्वासी कहला जाते हैं अगर आप झगड़ेंगे यीशु का संतोष मारकुमा तो आपका झगड़ने से क्या यीशु मसीह आनंदित होगा हमारे வீட்டில் எது நல்லா இருக்குது எது நல்லா இல்லை अब देखिए हमारे घर पर कौन सी चीज है जो अच्छी है और कौन सी है जो बुरी है यीशु वंदाल संतोषமாக அங்க இருக்க முடியுமா क्या यीशु मसीह आने पर मगन के साथ वहां पर उपस्थित हो सकते यीशु में வீட்டில் அழைத்து செல்லும் இந்த அனுபவம் மனசுக்குள்ள வந்தாலே நமக்கு சுத்திகரிப்பு தொடங்கி வரும் अगर यीशु मसीह को अपने घर पर ले जाने का विचार भी आ जाए तो हमारे मन में शुद्धिकरण हो जाएगा हालेलुया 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 சிலருடைய உள்ளத்தில் சில காரியங்கள் தோன்றுகிறது என்று நான் நம்புகிறேன் और मैं यकीन करता हूं कि कुछ लोगों के मन में अब कुछ बातें जारी हैं வேண்டாதவைகளை அகற்றி விடுவீர்கள் और निकम्मी बातों को हटा दीजिए நமக்கு இயேசு தான் முக்கியமே தவிர அந்த பொருள் முக்கியமல்ல हमारे लिए महत्वपूर्णता सिर्फ यीशु है बल्कि वस्तु नहीं यीशु मुख्य यीशु हमारे लिए अनिवार्य है वर्मान मुख्यमल्ल हमारे लिए आमदनी अनिवार्य तवरान वड़ील எதுவும் நமக்கு வேண்டாம் गलत रीति से आया हुआ कोई वस्तु हमारे लिए जरूरत नहीं अभी बड़ा ईश्वर ने रूप में इरुक्क वेंडा ऐसी धन हमारे घर पर ना होवे यीशु ये வீட்ல இருக்கணும் बल्कि यीशु हमारे घर पर होना है अगर ये तो बड़े कार्य में இருந்தால் போதும் उसके उचित कामों में हम शामिल होना है ये पुलर ரொம்ப உறுதியாக இருக்க வேண்டும் परमेश्वर के संतान बड़ी सावधानी जताना है உலகத்துல எத்தனையோ காரியங்கள் அனுபவிக்கிறதுக்கு இருக்கிறது இந்த संसार में भुगतने के लिए बहुत सारी बातें हैं எல்லாவற்றையும் அனுபவிக்க உங்களுக்கு அதிகாரம் இருக்கிறது और सब कुछ इस सारा चीज पर अनुभव करने के लिए तुम्हें और मुझे अधिकार भी है ஆனால் எல்லாவற்றையும் அனுபவிப்பது உங்களுக்கு தகுதி அல்ல परंतु हर चीजों का अनुभव करना आपके लिए उचित நहीं நீங்கள் இயேசுவுக்கு பிரியமானதை மட்டுமே அனுபவிக்க வேண்டும் அப்ப बल्कि वही कामों का व्यवहार करना है जिससे परमेश्वर प्रसन्न हो பணமா இருக்கட்டும் சொத்தா இருக்கட்டும் பொருளா இருக்கட்டும் எதுவா இருக்கட்டும் पैसे हो संपत्ति हो धन हो या कुछ भी क्यों ना हो என்ன இயேசுவை விட்டு பிரிக்கக்கூடிய எந்த ஒரு காரியமும் எனக்கு வேண்டாம் और यीशु मसीह से मुझे जुदा करने वाले कोई भी चीज मुझे नहीं चाहिए अपनी और वेला वाइप को देना वेंडा ऐसे एक नौकरी की सुविधा भी मुझे नहीं चाहिए अपनी पढ़ी पे ना वेंडा और इस प्रकार की एक पढ़ाई तक मुझे नहीं चाहिए अपनी और पाना ना वेंडा इस प्रकार की कोई धन तक मुझे नहीं चाहिए अपनी और कुटुंब वाले अपनी और पेनो और कनवनो मनवी ना वेंडा इस प्रकार की एक पारिवारिक जीवन अर्थात ऐसा पति या पत्नी भी नहीं चाहिए मैं विवाह के विषय पर बोल रहा हूं यानी विवाह के मामले में कहता हूं अपनी எல்லா இடத்திலும் கர்த்தரை பிரியப்படுத்த इस प्रकार आस्थानों में परमेश्वर का प्रसन्न करना है यीशु मसीह को हम प्रसन्न ना करें यीशु अंदर வீட்டில் இருக்க முடியாது यीशु हमारे घर पर वास नहीं कर सकता हालेलुया हालेलुया यात्राओं 25 ஆம் அதிகாரத்தில் நாம் படிக்கிறோம் निर्गमन की किताब की 25वें अध्याय में पढ़ते हैं मेरे मुंह से बात सुना परमेश्वर ने मूसा से कहा நான் உங்கள் நடுவிலே வாசம் பண்ண விரும்புகிறேன் मैं तुम्हारे बीच में वास करना चाहता हूं ஆனால் நீங்கள் என்ன செய்ய வேண்டும் परंतु तुम्हें क्या करना है எனக்கு ஒரு பரிசுத்த ஸ்தலத்தை உண்டாக்குவீர்கள் तो तुम मेरे लिए एक पवित्र स्थान को बनाइए और यहां से चुना तब असल ने कहा ना उन मतिलो वंदो वासमन विरंभ रहे और बड़ी प्यास प्यार से कहा कि मैं तुम्हारे बगल आना चाहता हूँ मनुष्य नडवील वास्तव में नवर बगरा दैव मानव के बीच में विराजमान करने वाला परमेश्वर हूँ ना और विषय हूँ लेकिन एक बात है परिशुद्ध मिला दे रखते हैं ना कि उकार मुड़िया जहाँ पर पवित्रता नहीं वहाँ पर मैं बैठ नहीं सकता हूँ ना परिशुद्ध है क्योंकि मैं पवित्र हूँ अशुद्ध तक पके तो लोग उकार मुड़िया अशुद्धता के बगल में जा करके बैठ नहीं सकता तीमय पार्क करता है शुद्ध करना मेरी आंख इतनी पवित्र है कि मैं
बुराई को देख नहीं सकता हूं मैं नडुविल वंद वासम பண்ண முடியல मैं बुराई के बीच में आकर बैठ नहीं सकता हूं उनके மேலும் கர்த்தருடைய சித்தம் இதுவாய் தான் இருக்கிறது हां जी आपका प्रति भी परमेश्वर का योजना यही है उनके உள்ளத்திலே வாசம் பண்ண விரும்புகிறான் जी आपके दिल में वास करना चाहता हूं அவன் மூலம் உங்கள் வீட்டிலே வாசம் பண்ண விரும்புகிறான் जिसके जरिए तुम्हारे घर पर वास करना चाहता हूं அவன் உள்ளம் சுத்தமாய் இருக்க வேண்டும் इसलिए तुम्हारे मन शुद्ध होवे உங்கள் வீடு சுத்தமாய் இருக்க வேண்டும் तुम्हारे घर साफ रहे हालेलुया हालेलुया जन परमेश्वर अपनी प्रजा को सिखलाया कि किस प्रकार बाहरी स्वच्छता में रहे और किस प्रकार भीतरी स्वच्छता में रहे उन्हें रक्षिक तेरी उद्धार करने के उन शत्रु उन कई लोप तेरे शत्रुओं को तेरे हवाले में करने के लिए तेरा यहोवा परमेश्वर तेरे छावनी में फिर रहा है अगर अशुद्धियां कार्य तेरे कंडे वह ऐसा न हो कि कोई अशुद्ध बातों को तुम में पाकर उन्हें विट वेलगी पोहरा लो बड़ी तुम से दूर न होते हुए पाले उन सुतमा इर पदा गए तेरी छावनी शुद्ध और स्वच्छ रहे पढ़े पाठ के मट्ट मल्ले न केवल पुराने नियम के लिए परमेश्वर हमसे भी अपेक्षा करता है कि हमारी छावनी स्वच्छ रहना है हमारे वीड़ सुतमा हमारे घर स्वच्छ रहे हमारे वलागम कंपाउंड सुतमा हमारे मैदान हमारे कंपाउंड स्वच्छ रहे सुतमा हमारी सारी वस्तुएं स्वच्छ रहे शरीर सुतमा हमारे शरीर को स्वच्छ रखे वस्त्र सुतमा हमारे कपड़े को हम स्वच्छ रखे हमारे देव परिशुद्ध क्योंकि हमारा परमेश्वर पवित्र है पुरंदम परिशुद्ध उल्लम परिशुद्ध इसलिए हमारे बाहर भी पवित्र होना है और भीतर भी पवित्र होना है सुतमा पड़ा और जितना हो सके हर विषय में हम स्वच्छ रहना है क्योंकि हमारा परमेश्वर मंडरता है हालेलुया और इसी प्रकार हृदय के मामले में हमारा हृदय स्वच्छ रहना है कार्य नडुविले कर्तर ஒருபோதும் வாசமா இருக்க முடியாது बुराई बातों के बीच में परमेश्वर कभी भी टहल नहीं सकता आपके घर पर आना चाहता है इसलिए उसे आप अपने घर ले चलिए कार्य और हर एक विषय के लिए आप उसकी ओर ताकिए कार्य अपने घर के हर एक विषय में उसे शामिल कराइए सिंपल कार्य चल रहा है एक साधारण सामान्य चीज रवाना करने के दौरान प्रार्थना करके रवाना कीजिए स्तोत्र और फिर से घर लौटने के बाद फिर से धन्यवाद देंगे वंडील सावी पोट स्टार्ट பண்ணும் போது ஜெப பண்ணி தொடர்ந்து ஸ்டார்ட் பண்ணலாம் और चाबी डालकर जब हमारी गाड़ी को चालू करते हैं तब एक स्तुति बोलकर चालू करें இந்த உடனே ஒரு ஸ்தோத்திரம் பண்ணி நிறுத்தலாம் और जब हम रोकते एक धन्यवाद देकर रोकना है उनके தொடர்ந்து போது ஜெப பண்ணலாம் और जब स्नान करने शुरू करें तब धन्यवाद के साथ स्तुति करें जब थोड़ा सही चाहे कुछ भी क्यों ना करे धन्यवाद के साथ शुरू करें छोटी छोटी जप एक छोटी छोटी प्रार्थना இதுவே நம்மை தேவ பிரசன்னதால் நிரப்பும் और यही चीज है जो हमें परमेश्वर का उपस्थिति से भर देगी அதனால கன்னியாமரிலிருந்து பாஸ்டர் சொல்லிட்டாரு நீ குட்டி குட்டி ஜெபம் போதும்னு நினைச்சிராதி இஸ்லே அப் ஐசா மஸ் சோச்சனா கி கன்னியாகுமரி சே பாஸ்வான் அகர் கே தியா சோட்டி சோட்டி பிரார்த்தனா கரோ நெகி சோட்டி பட பட பிரார்த்தனா பீ ஹோனி சாயி பெரிய பெரிய ஜெபங்களோ நடக்க வேண்டும் ஜி ஹா படி படி பிரார்த்தனா பீ கியா ஜானா ஹை ஓ எப்பொழுதும் இருக்க வேண்டும் ஆர் உஸ்கே சாத் யே சோட்டி சோட்டி பிரார்த்தனா சாத் சாத் ஹமேஷா ஹோனா ஹை எப்பொழுதும் ஸ்தோத்திரங்கள் எழும்பட்டும் நிரந்தர தன்யவாத் ஹோதே ரஹனா எப்பொழுதும் ஒரு சின்ன சின்ன விண்ணப்பம் ஜெபம் போகட்டும் நிரந்தர சோட்டி சோட்டி ஸ்துதி பிந்தி ஹோதே ரஹனா ஹை செய்யும் பொழுதே கர்த்தர் நம்மளோடு இருக்கிறத நம்ம உணர முடியும் जब हम ऐसा करेंगे तब परमेश्वर हमारे साथ रहने का महसूस हम कर पाएंगे वो संतोष पड़वा और वह भी हमारे प्रति कुशल होगा வீட்ல அவங்க அப்பாவை கூட்டி கொண்டு வச்சிட்டு हमारे घर पर अपने पिता को लेकर बिठा दिए और तो पैसा हम ले रहेगीना अगर मान लीजिए अपने पिता से हम बात भी नहीं करेंगे अब सोलवार अपना चिन्ह तो வீட்ல पे मैं नाले में तो आ रहे हैं तुम्हारे पिताजी क्या कहेगा भाई मैं जाकर छोटा भाई के बेटा के घर पर रह जाता हूं यार இருக்க முடியும் कौन रह सकता நல்லா எல்லாம் வசதி பண்ணி கொடுத்துருக்கீங்க सारे सुविधाएं आपने बना दिया ஆனா நீங்க பேசுறதே இல்ல लेकिन आप अपने पिता से बातचीत नहीं करते அது யாருக்கும் பிடிக்காது ऐसा करने से कोई पसंद नहीं करेंगे यीशु को அப்படிதா यीशु भी इसी प्रकार है அவங்க என்ன செய்யனா செய்ங்க आप जो भी उसके लिए करना चाहते हो करो ஆனா அவரோட பேச வேண்டும்ன்ற அவர் விரும்பு लेकिन यीशु चाहता कि हम उससे बातचीत करें நீங்க கொடுக்கிற காணிக்கைகளை விட நீங்க அவரோட பேசுறது அதிகமா விரும்புறாரு आप जितना दान देते हैं आपसे दान से उत्तम प्रभु चाहता कि आप उससे बातचीत करें நீங்க और
அவர்காக ஒடியாடி செய்கிற ஊழியங்களை பார்க்கலாம் அவரோடு பேசுவதை அவர் விரும்புகிறார் அப்ப उसके लिए जितना दौड़ते हैं भागते हैं सेवकाई निभाते हैं उससे उत्तम वो चाहता है कि आप उससे बातचीत करें ஆகவே இப்படி அடிக்கடி ஆண்டவரோடு ஜெபம் பண்ணுகிற ஒரு பழக்கத்தை வளர்த்துக் கொள்ளுங்கள் इसलिए बारंबार परमेश्वर से विनती प्रार्थना करने का एक आदत को बना लीजिए பள்ளிக்கூடத்துல படிக்கிற பிள்ளைங்க विद्यालय में पढ़ने वाले बच्चे ஒவ்வொரு சப்ஜெக்ட் மாறி அடுத்த கிளாஸ் வரும்போது ஜெபம் ஒரு சின்ன ஜெபம் பண்ணி புத்தக தரங்க வே हर एक विषय पार होने के बाद जब अगले कक्ष में प्रवेश करेंगे तब एक छोटी सी विनती करके प्रवेश कीजिए क्योंकि வீட்ல படிக்கும் பொழுது जब तो बाइबल वास्तु पढ़ेंगे आप बाइबल में अपने पढ़ाई से पहले शास्त्र पढ़कर छोटी सी प्रार्थना करके आगे बढ़िए பிள்ளைகள் அப்படியே பழகி வாருங்க और बच्चे को इन्हीं आदत में बढ़ाइए வேலை செய்யற பெரியவர்கள் और नौकरी करने वाले बड़े और इंजन स्टार्ट பண்ணும்போது ஒரு சின்ன ஜெபம் பண்ணி ஸ்டார்ட் பண்ணுங்க किसी इंजन को यंत्र को चालू करने से पहले एक छोटी सी प्रार्थना धन्यवाद देकर चालू कीजिए ऑफिसல உங்க சீட்ல போய் உட்கார்ந்து और ஜெபம் பண்ணுங்க और दफ्तर में अपने कुर्सी में जाकर बैठकर ही एक प्रार्थना कीजिए நான் சொல்லிட்டே போறலாம் ऐसे हम बताते जा सकते हैं எவ்வளவு என்னென்ன சின்ன சின்ன காரியத்துக்கு ஜெபம் பண்ண முடியுமோ பிரேயர் பண்ணுங்க உங்களுக்கு ஒரு देव प्रसन्न नरेंद्र वाल्टे और जितना ज्यादा प्रार्थना कर सकते हो चाहे छोटी सी मामले हो या बड़ी सी मामले हो तो परमेश्वर की सहायता तुम्हें प्राप्त होगी इपड़ी नम्मुडे वीटिले येशु इरुक्क वेंडुम इस प्रकार हमारे घर पर येशु मसीह होना चाहिए एप्पोळुम येशुवोडु पेसि पळगि अवरै तुदित्तु महिमैपडुत्त वेंडुम निरंतर प्रभु येशु मसीह के साथ साथ चलकर उसकी स्तुति करने का अनुभव में बढ़ते रहना है हालेलुया हालेलुया इन्नुम ओंदु सोल्ल विरुम्बुगिरेन और भी एक विषय कहना चाहता हूं इदेल्लाम नल्ल MP3 पेन ड्राइव वाला वंदिरुक्र कालम ये आज का जमाना है जहां पर पेन ड्राइव है MP3 उपलब्ध है வீட்ல அப்படியே ஒரு கிறிஸ்தவ பாட்டு போட்டுட்டா பாட்டு பாட்டா பாடிட்டே இருக்கும் अगर आप घर पर ईसाई गाने को शुरू कर दिया तो लगातार जारी रहेगी मैसेजेस போட்டு அப்படியே પ્રસંગ ஓடிட்டே இருக்கும் अगर संदेश आप चालू कर दिए तो लगातार संदेश जारी रहेगी இதனால என்ன ஒரு பிரயோஜனம் ऐसा करने से क्या लाभ होगा हमारे चिंतन एंगियो போகும் பொழுது कि जब हमारे विचार भटकने पर होगा வீட்ல இந்த சத்தங்கள் கேட்டுக்கொண்டிருக்கும்போது तब घर पर ये आवाजें गूंजते रहेंगे அடிக்கடி நாமும் தேவனை துதிக்க சமயம் உண்டாகும் तब बारंबार हम भी परमेश्वर का स्तुति करने के लिए हमें मददगार होंगे அந்த சிந்தை நமக்குள் வரும் ये विचार हमारे अंदर उत्पन्न होंगे அடிக்கடி கர்த்தரை நினைப்போம் बारंबार हम परमेश्वर को याद करेंगे கர்த்தருடைய வார்த்தைகளை நினைப்போம் और परमेश्वर के वाणी को याद करेंगे அப்போ இப்படிப்பட்ட நல்ல ஒரு சூழ்நிலையில் உங்கள் வீட்டை மாற்ற வேண்டும் इसलिए इस प्रकार की बेहतरीन अनुभव में आप अपने घर की स्थिति को तब्दील करना है हालेलुया हालेलुया இரவு நேரம் தூங்கும் பொழுது கூட மைல்டா போட்டு விட்டுக்கலாம் பாட்டு रात के दौरान जब आप नींद में जाएंगे तब माइल्ड यानी कम आवाज में आप गीत चालू रख सकते हैं मान लीजिए अचानक आपके बच्चे जाग गए तो बच्चे नहीं डरेंगे क्योंकि घर पर गीत की आवाज जारी रहेगी हम तीन नाइट मुड़ी मान लीजिए रात को अचानक जब हम उठते हैं उड़ने और दैवीक चिंता नमक तब अचानक सुनते ही ईश्वरीय विचार हमें पैदा होगी हमारे वीट एव्वे दैवीक मयमाय मोमो नाम तो जितना संभव हो उतना ही ज्यादा हमारे घर को परमेश्वर का उपस्थिति से हम भरना है फोटोस नाला वसन और इसलिए तस्वीर तमाम हटा दे और उत्तम और बेहतरीन वचन को लटका दे अंगे नम कण पाकम वसन नूट और यहाँ वहाँ जब हमारे आंखें लगी तब वचन हमें स्मरण दिलाएंगे इसलिए प्रियो हमारे वीटिले हमारे आंडवर येसुवोड पळग वेंडुम हमारे घर पर हमारा प्रभु येसु मसीह के साथ हमारी रिश्ता होनी चाहिए अवरोड नाम नित्य नित्य वाळ पोगिंदोम क्योंकि सदा सर्वदा उसके साथ जीने वाले हैं हम उरविले हम पळगि वर वेंडुम इसलिए वर्तमान में उसके साथ के संबंध को हम जारी रखना है अवरोड येसुवोड हमारे वीटिले इरुक्र अनुभवम इसलिए येसु के साथ हमारे घर पर होने का अनुभव सुलमिति के वंदवर अनुभव तिरंब तेलीवाग எழுதி இருக்கிறது और सुलमिति अपने अनुभव को यहां पर स्पष्ट लिखी है उन्नत पाठ 5वां अधिकारम श्रेष्ठ गीत का 5वां अध्याय ಅದले ಅದனுடைய 2ஆம் வசனத்திலிருந்து நான் பார்க்கும் பொழுது வாசிக்க வேண்டாம் दूसरा वचन से हम देखते समय मत पढ़िए பார்க்கும் பொழுது वहां भी देखते वक्त முதலாவது சொல்லுகிறாள் पहला कहती है நான் நித்திரை பண்ணினேன் मैं सोती थी என் இதயமோ விழித்திருந்தது परंतु मेरा मन जागता था கதவை தட்டுகிற என் நேசரின் சத்தத்தை கேட்டேன் मेरा प्रेमी का खटखटाता आवाज मैंने सुना இவளுடைய ஒரு அனுபவத்தை இவள் சொல்லுகிறாள் ये अपनी एक अनुभव को बताती है ஒரு நாள் ராத்திரி அவள் தூங்கினாளாம் एक
एक दिन रात वह सो रही थी नित्रे पन्नुम बोलदुम और नींद के समय पर भी हृदय बलितिरंदरा उसकी मन जाग रहा था। इदु ओरु नल्ल अनुभवम्। ये एक उत्तम अनुभव है। अवल तूंगी कोंडिरुक्कराल वह नींद में थी इदयத்தில் ஒரு விழிப்பு இருக்கிறது परंतु उसका हृदय जागता रहा। हालेलुया हालेलुया। சிலர் தூங்குனா அவ்வளவுதான் कुछ लोग अगर सो जाते तो बस खत्म। उनके बगल में भी अगर कुछ भी करता उन्हें पता नहीं चलता। आना चिलर तूंगुम बोलते लेकिन कुछ लोग सोने के दौरान भी अगर चिन्ना असे वरंदाल उड़ना बड़ी चलवा वहां जरा सा भी हलचल होगा तो तुरंत जाग जाएंगे। अब शरीर तूंगी कोंडर कर दे हृदय बड़ी तरह की इसका मतलब उनके शरीर सो गया लेकिन उनका हृदय जागता है। इनके ना सोला पट रही यहाँ पर क्या कहा गया है नेसर का नमड़े उल्लम बड़ी तरह की हमारे प्रेमी के लिए हमारा मन जागता रहना है। हमारे सोने के दरमियान क्रिस्तुमय परंतु हमारे दिल में मसीह भरपूर रहना है। हालेलुया हालेलुया। ना तूंग पोर मुनाडी नल्ला प्रेयर पनीट तूंग पोर। हम जब सोने के पहले प्रार्थना करके जाना है। पोदुवाग इरव तूंग मुनाडी पन्नुगर जपतले सामान्य तौर से रात को नींद के पहले जो प्रार्थना की जाएगी காலையிலிருந்து रात्रि வரை உங்க வாழ்க்கையில என்ன நடந்துச்சோ அத கொஞ்சம் திரும்ப சிந்திச்சு பாருங்க। उस प्रार्थना के दरमियान सवेर से लेकर रात तक आपके जीवन में जो कुछ घटा है उसे एक बार स्मरण करना है और उन सारी बातों को परमेश्वर को बताना है। ये एक अच्छी आदत है। इस प्रकार सुबह से लेकर रात के हर एक विषय को जब हम परमेश्वर को बताने लगेंगे तब बहुत सी विषय के लिए हम परमेश्वर को धन्यवाद दे पाएंगे। प्रभु तू मेरी रक्षा किया तुझे धन्यवाद। वाहन मोदर मारे वंदी प्रभु फलाने स्थान में मेरी गाड़ी की दुर्घटना होने की अवस्था थी लेकिन स्वर्गदूत को बेचकर मेरी रक्षा किया तुझे धन्यवाद। और फलाना दशा में कोई मेरे विरोध बोल रहे थे तब प्रकोपित होकर मैंने उनसे उल्टा बोलने गया लेकिन तू मुझे बोलने से रोक दिया इसलिए धन्यवाद। इस प्रकार परमेश्वर का दिया हुआ विजय परमेश्वर का दी हुई भलाई के लिए धन्यवाद देना चाहिए। और इसके अलावा उस दिन में हमारे जीवन में कुछ कमियां हुई होगी इसलिए उसके लिए भी उसी वक्त हम कबूल करके क्षमा प्राप्त कर लेना चाहिए। तब रात में हमारे सोने जाने से पहले शुद्धकरण प्राप्त करके हम सो सकते हैं। इपड़ी नल्ला ओरु सिंदयोड தூங்க போகும்போது इस प्रकार एक बेहतरीन विचार के साथ जब हम सोने जाएंगे நல்ல சொப்பனங்கள் நல்ல தரிசனங்கள் तब हमें उत्तम और अच्छे सपना दर्शन मिलेंगे। கர்த்தருடைய சத்தம் கேட்கும் और परमेश्वर की वाणी सुनाई देगी। வழிகாட்டுதல்கள் வரும் उसके मार्गदर्शन प्राप्त होंगे। அது ரொம்ப ஆசீர்வாதமான நித்திரையா இருக்கும் और हमारी नींद बहुत ही आशीष की नींद होगी। हृदयம் பிடித்திருக்கும் हमारा हृदय जागता रहेगा। அல்லேலூயா அல்லேலூயா। அனுபவம் ரொம்ப அழகான ஒரு அனுபவம். சுலிமிதி கா ஏ அனுபவம் பஹுத் ஹி பெஹ்தரின் அனுபவம் ஹை. நித்திரை செய்தேன் ஆனால் இருதயம் விழித்திருந்தது. மே சோதி தி பர் மேரா மன் ஜாக்தா தா. ஒரு பாஸ்டருடைய ஒரு அனுபவத்தை நான் பார்த்திருக்கிறேன். ஏக பாஸ்வான் கா அனுபவம் கோ மேனே தேகா ஹூம். அவரோடு நான் தங்கி இருக்கும் பொழுது உன்கே சாத் ஜப் மேனே தஹரா ராத்ரி தூங்க போக முன்னாடி ஆர் ராத் சோனே சே பஹலே ஜோ மன்வார் वो प्रार्थना करते हैं लाइट ऑफ होने के मुन्नाडी और बत्ती बंद करने से पहले बाइबल कई लड़वा अचानक बाइबल अपने हाथ में ले लेते हैं और लगता है शायद दो मिनट के लिए एक पांच वचन पढ़ लेते हैं लाइट ऑफ होने पर पढ़ कर लाइट बंद करके सो जाते हैं। तो पूर्ण तरह इतना पाते हैं मैंने दो तीन बार इस विषय को गौर रहा था तब हमारे चर्चा के दौरान उन्होंने बताए नाला पढ़ाई रखे हैं और ये काफी दिनों से मेरी आदत है இந்த வசனத்தை நான் அப்படியே வாசித்துட்டு அத அப்படியே நான் நினைச்சிட்டு அத தியானம் பண்ணிட்டே தூங்கிடுவேன் और वचन को पढ़कर उसी को मनन करते करते मैं लेट जाता हूं। அது ஒரு நல்ல அனுபவம். ये एक बेहतरीन अनुभव है। இரவும் பகலும் அவருடைய வசனத்தில் தியானமாய் இருக்கிற மனுஷன் பாக்கியம். क्योंकि धन्य है वो मनुष्य जो रात दिन उसके वचन की मनन करता है। हालेलुया हालेलुया। இவ்விதமாக ஒரு இதயம் விழித்திருக்க வேண்டிய ஒரு அனுபவம். इस प्रकार हृदय में जागने का एक अनुभव। அது சொல்றா நேசரின் சத்தத்தை கேட்டேன். अगला कहते हैं कि मैंने अपना प्रिय का आवाज सुनी। கதவை தட்டுகிற சத்தம் கேட்டது. दरवाजा खटखटाता आवाज मैंने सुनी। சலர்க்கு
नाला सतमा कॉलिंग बेल अच्छा कूड़ा केकर दिल्ले कुछ लोगों की हालत ऐसी है कि आप जोरदार कॉलिंग बेल दबाइए तो भी नहीं जागते हैं आना इवल के कदम ही तट कर सतम केटा दे परंतु इसे दरवाजा कटकटाने की आवाज सुनाई दी इधर हम अवल उड़े और नाला अनुभव और यही भी उसके लिए एक शानदार अनुभव है कतर उड़े सतम केट कम अनुभव परमेश्वर का आवाज सुनने का अनुभव अब ये नेसर इंडे सुमा वाइनर ये सुनना पौधा दे सिर्फ मुंह से वह मेरा प्रेमी कहने का अनुभव काफी नहीं अब उड़े सतम नमक परंतु क्या हम उसके आवाज को सुनते हैं अनुभव नाम पेटिकोला वेंडो इस अनुभव को भी हम प्राप्त करना चाहिए अगर आवलाई कातर कर वर्गल नहीं पेटिकोला पड़ी और जो लोग इसके लिए बड़ी दुम से बाट जो होंगे वही लोग प्राप्त कर पाएंगे हमें कोई अंदर आशा इल्ला विटा लवर पेश माटा अगर हमारे अंदर कोई क्वाइस नहीं होंगे तो परमेश्वर हमसे बातचीत नहीं कर सकता अंदर भला विधंग नहीं पेश कर परमेश्वर कई रीति से हमसे बातें करता है अब मैं प्रचार करने के समय कतर उंगलोड़ पेश कर प्रचार के दौरान परमेश्वर आपसे बातचीत कर सकते हैं बाइबल वासी के बोध आप बाइबल पढ़ने के समय अंदर वसन दिमोला माँ के कतर पेश वचन के जरिए परमेश्वर आपसे बातचीत करेगा तुंग बोध सोपन दले पेश आप सोने के समय पर नींद के द्वारा परमेश्वर हमसे बातचीत करेगा जबम बनुम बोध दर्शन दले पेश आपके प्रार्थना के दौरान दर्शन के जरिए परमेश्वर आपसे बातचीत करेगा सुलर के केट के कोड़ी और सत्य दले सिले बड़े असरी रियाई पेश और कुछ लोगों को ऐसे आवाज से बोलेगा कोमल आवाज से ताकि वे सुन सके और कई बार हमारे भीतरी आवाज से बोलेगा इंट्यूशन जिसे कहते हैं कि भीतरी शब्द नामे सिंधिकर बोले आना कुछ ताँडी पुरिंदु कोल्वोम इल्ले इदु नान सिंधिकले कत्तर पेशिना अर्थात हमें लगेगा कि हम ही बोला परंतु थोड़ी देर के बाद पता चलेगा कि हम नहीं बल्कि परमेश्वर ने हमसे बातचीत किया है हालेलुया हालेलुया कत्तर नमोड़ पेशुगिरवर परमेश्वर वो है जो हमसे बातें करता है इंद अनुभव और मनवाटी स्थान देव पिने की वेंडो ये अनुभव दुल्हीन अवस्था में होने वाली एक कलिसिया को आवश्यकता है मनवाड़ सत्तम केक्रवला इरकनु कि दुल्हा के आवाज सुनने वाले हम होना चाहिए इंगे मनवाटी सुनना आणुम पेण्णुम एल्लारुम मनवाटी यहां पर जब दुल्हीन कहते पुरुष स्त्री सब मिलकर दुल्हीन है अनल मनवाळी सुनना अद पेण्गळुक्कु मट्टुम नींग नेनचिरकूड इसलिए जब मैं कहता हूं दुल्हीन तो आप ये नहीं सोचना कि सिर्फ महिला को बताते हैं और सेंदु दा आटुकुट्टियानोडे मनवाटी परंतु हम सब मिलकर मेमने का दुल्हीन है हालेलुया और कुछ लोगों के अंदर शक है कत्तर बेसरार बेसरार ने अलारम पे चल रही है कि सब लोग कहते हैं कि परमेश्वर बात करता है बात करता है बेसरार लेकिन कहां बोलता है कौन कह के लिए मैं तो कभी नहीं सुना हूं इपड़ी सब नने करी है इस प्रकार आप कुछ लोग सोचते हैं और तंबी इपड़ी दा एक छोटा भाई इस प्रकार पास्टर डॉट पावर डे पास्टर डॉट के डारा उन्होंने अपने पासवान से आकर पूछा पास्टर जुम्मा देवन पेश रहा तो कि एंगटे एंगे पेश रहा है पासवान अब बार बार कहते कि परमेश्वर बोलता है लेकिन परमेश्वर मुझसे कहां बोला मैंने कौन कह के लिए मैं तो कभी नहीं सुना हूं अब पास्टर और बदल सुनना तब तो पासवान ने एक उत्तर दिया इवन दूर लेने इवन कौन पूरे कह के और कि ये कुछ सुन नहीं पाया इन्ना पास चुनेंगे ये दूर था और पूछा पासवान आपने क्या बोला और तिरुपो बदल सुना तब फिर से उसने जवाब दिया इवन कह के ले इसे सुनाई नहीं दी पकत लौंदा तब ये बगल में आया इन्ना पास्टर क्या पास्टर बोलिए तिरुपो और सुना तब फिर से पासवान ने बोला इन्ना उन कह के ले अभी भी सुनाई नहीं दिया इन्नो पकत लौंदा अब और बगल में आया इन्ना चुनेंगे पास्टर पास्टर आपने क्या बोला तिरुपो आधे बगल में सुना फिर से वही जवाब का पासवान ने दोहराए इपो उन कह के ले लेकिन अभी भी उसे सुनाई नहीं दिया काद गुंड और वाई पकत लो जी इन्ना पास्टर चुनेंगे तब उसने क्या किया अपने कान को पासवान के जुबान के बगल ले गया और पूछा पासवान आपने क्या कहा सुना रहे पासवान ने कहा इपड़ी दा मेल्लिय सत्तत्तिल येसु पेसिकोंडिरुक्कार इसी प्रकार कोमल आवाज में परमेश्वर येशु हमसे बातें करता है येशु उठ दूर मा निन्ने अपड़ी केको अगर तो येशु मसीह से दूर खड़े होगा तो कहां से सुनाई देगा मोदल्ल येशु पक्कत्तुल वा इसलिए पहला तू येशु के पास आ जा अब येशु चोल्रदु उनक्के तब येशु की आवाज तुझे सुनाई देगी सरिदाने क्या सही है ना हालेलुया हालेलुया हम एंगियो உலகத்துக்குள்ள இருந்துகிட்டு இயேசு பேசலன்னு சொன்னா எப்படி பேசுவோம் हम कहीं दूर पड़े हुए संसार में पड़े हुए कहते कि येशु मसीह बातचीत नहीं किया तो कहां से सुनेगा 24 மணி நேரம் பணம் பணம் பணம்னு சிந்தனையில ஓடிக்கிட்டு இருந்தா இயேசு சத்தம் எப்படி கேக்கும் अगर 24 घंटे हमारी सोच विचार में पैसे की सोच दौड़ती रहेगी तो कहां से येशु की आवाज सुनाई देगी விசுவாசிகள் தேவ பிள்ளைகள் முதல்ல வசனத்தினாலும் கிறிஸ்துவினாலும் தங்கள் சிந்தையை நிரப்ப வேண்டும் விசுவாசி ஏனே परमेश्वर के संतान पहला वचनों से और परमेश्वर के विचार से अपने सोच को भरना है देवीक वांछைகள் நமக்குள் பெருக வேண்டும் और ईश्वरीय चाहत हमारे भीतर बढ़ते जाना है அப்ப இயேசு பேச
பேசுறத துல்லியமா நாம கேட்க முடியும் அப்ப இயேசு மசீஹ் கா बोलने का आवाज को स्पष्ट हम सुन पाएंगे பதாலும் உலகத்தை சிந்திச்சிட்டு இருந்தா எப்படி இயேசு சத்தம் கேட்கும் लेकिन यह छोड़कर हरदम संसार के पीछे दौड़ते रहेंगे तो यीशु की आवाज कहां से सुनाई देगी இவளுடைய இரண்டாவது நல்ல காரியம் நேசரின் சத்தம் கேட்டாள் इसकी दूसरी उत्तम अनुभव क्या है इसने यीशु की आवाज सुनी இதயம் விழித்திருந்தது हृदय जागता रहा नेशरिन सत्तम केटा और प्रेमी की आवाज सुना இப்ப மூன்றாம் வசனத்துல अब तीसरा वचन में அவ சொல்றா वो कहती है ये वस्त्रத்தை கழற்றி போட்டேன் मैं अपना वस्त्र उतार चुकी थी எப்படி அதை திரும்ப உடுப்பேன் मैं उसे फिर कैसे पहनूं ये पादங்களை கழுவி விட்டு நான் படுத்து விட்டேன் मैं अपने पांवों को धो चुकी हूं लेट चुकी हूं எப்படி இந்த கால்களை திரும்ப நான் அழுக்காக்குவேன் अब मैं अपने पांवों को फिर से कैसे मैला करूं ரெண்டு நல்ல காரியம் அவள்ட்ட இருந்து दो अच्छी विषय उसमें था ஆனா இப்ப ரெண்டு தடையான காரியமும் இருக்கு लेकिन अब दो रुकावट की विषय भी है என்ன சொல்றாள் क्या कहती है ஏசர் வந்து கதவை தட்டறார் பிரேமி ஆக்கர் दरवाजे को கட்கட்டாயா சத்தம் நல்லா கேக்குது उसकी आवाज सुनाई दी நீ உடனே போய் கதவை திறக்க வேண்டுமல்லவா लेकिन तू तुरंत जाकर दरवाजे को खोल देना चाहिए ஆனா அதுக்கு ரெண்டு தடைகள் அவளுக்குள் வருகிறது लेकिन इनके बीच में दो रुकावट उसके पास आया ஒன்னு என்ன சொல்றா வஸ்திரத்தை எல்லாம் கழட்டி நைட் Dress போட்டுட்டனே இனி எப்படி நான் Dress பாத்திட்டு போய் ना कदम तरक ये एक विषय है वो कहती है कि मैंने अपने वस्त्र को उतार चुकी हूं और रात की वस्त्र को पहन लिया अब मैं फिर से कैसे अपने वस्त्र को पहन लूं हालेलुया हालेलुया यदा अवलक तडई यहां उसके लिए रुकावट सहोदर नहीं सहोदरी भाई और बहनो हम எந்த சூழ்நிலையிலும் கிறிஸ்து தந்த வஸ்திரங்களை கழட்டி போடக்கூடாது हम किसी भी दशा में मसीह का दी हुई वस्त्र को उतारना नहीं चाहिए रक्षुपिन वस्त्र उद्धार के वस्त्र எப்பொழுதும் அதை தரித்திருக்க வேண்டும் हरदम उसे पहने रखना है नीदिन साल भाई और धर्म के साल எப்பொழுதும் அதை தரித்திருக்கவே हरदम पहने रखना है அபிஷேக साल भाई அபிஷேக के साल பெற்றுக்கொண்டவர்கள் அதை ஒருபொழுதும் கழட்டி வைக்கக்கூடாது பாயே हुए जिसे कभी भी उतारना नहीं பரிசுத்த வஸ்திரங்கள் பவித்திர வஸ்திர மகிமையின் வஸ்திரம் மகிமா के वस्त्र கர்த்தர் நமக்கு ஸ்பெஷலா கொடுத்த வஸ்திரங்கள் और परमेश्वर के हमें दी हुई विशेष वस्त्र அது ஒரு இடத்துல போட்டுட்டு இன்னொரு இடத்துல கழட்டி வச்சிரக்கூடாது जिसे एक स्थान पर पहनकर दूसरे स्थान में जाकर के उतारना नहीं चाहिए சர்ச்சுக்கு வரும்போது போட்டுட்டு வர்றது ஸ்கூலுக்கு போகும்போது ஆபீஸ் போகும்போது அதை கழட்டி வச்சிட்டு போக கூடாது கலிசியா में आते समय पहन लेना स्कूल में दफ्तर में जाते समय उतार रखना नहीं चाहिए संडे सर्विस को வரும்போது ரட்சிக்கப்பட்ட பிள்ளையாய் வருகிறீர்கள் रविवार की आराधना में आते वक्त उद्धार पाया हुआ अनुभव में आते हैं காலேஜ்ல ஆபீஸ்ல வேலை ஸ்தலத்திலே இப்படி இருக்கிறீர்கள் लेकिन उच्च विद्यालय में नौकरी स्थान में पढ़ाई के स्थान में आप किस प्रकार हो அங்க போகும்போது உலகத்து Dress தூக்கி போடுதா और वहां जाते समय क्या आप दुनियादारी कपड़े को पहन लेते हो அதாவது நான் ஜீவியத்தை பத்தி याने मैं जीवन के प्रति बोल रहा हूँ वस्त्र என்பது வாழ்க்கை காட்டுகிறது वस्त्र याने हमारे जीवन को दर्शाता है சர்ச்சுக்கு வரும்போது ஒரு வித பரிசுத்த வாழ்க்கை கலிசியா में आते वक्त एक प्रकार की पवित्र जीवन உலகத்துல போகும்போது உலகத்தாரோடு சேர்ந்து அப்படிப்பட்ட ஒரு வாழ்க்கை और दुनिया में जाते समय दुनिया के साथ मिलकर दुनियादारी जीवन வீட்ல இருக்கும்போது தெய்வீகம் இல்லாத ஒரு வித வாழ்க்கை और घर में रहने के दौरान ईश्वर के बिना के जीवन அப்பதான் இந்த மாதிரி தோல்வி வரும் तब इस प्रकार के पराजय को सामना करते हैं பேசுகிறார் प्रेमी बोलता है அவர சந்திக்க முடியல लेकिन उससे मुलाकात करने नहीं होता है அவர் வஸ்திரத்தை கழட்டி போட்டு क्योंकि वो कहती है मैंने वस्त्र को उतार चुकी हूं அடுத்து சொல்றார் இந்த காலெல்லாம் கழுவிட்டு வந்து படுத்துட்டனே अगला कहती है कि मैं अपने पांवों को धो चुकी हूं आकर लेट चुकी हूं திரும்ப இப்ப தரையில மிதித்தா அழுக்காயிடுமே अगर फिर से मैं अपने पैर को जमीन में रखूं तो मैला बन जाएगा இயேசு தட்டி கொண்டு நிற்கிறார் लेकिन प्रेमी लगातार खटखटा रहे हैं இவ இந்த மாதிரி சிந்தித்து கொண்டிருக்கிறார் परंतु इसकी सोच में क्या चल रही है இன்னைக்கு சிலருக்கு இப்படிப்பட்ட சிந்தனைகள் தடையாய் இருக்கிறது ஆச்சு कुछ लोगों को इस प्रकार की विचार उनके लिए रुकावट बने हैं இயேசு என்ன அழைக்கிறார் हां प्रेमी मुझे बुला रहा है காரியத்தை என்னோடு பேசுகிறார் और ये तमाम विषय में मुझे बोल रहा है انا அதை செய்யணும்னா अगर मुझे करना है சில தியாகங்கள் कुछ त्याग ये கால் கொஞ்சம் அழுக்குபடணும் मेरे पैर पर मैला लगना है அழுக்குபடாம செய்ய முடியாது और गंदगी लगे बगैर नहीं कर सकता हूं அதற்கு ரெடி இல்லை इसके लिए तैयार नहीं हालेलुया हालेलुया यीशु का ये देदियो सही आसई यीशु के लिए बहुत कुछ करने का लालच है அவர் சொல்றார் நிலத்திலே விழு वो कहता है कि जमीन पर गिर जा गोदमय मणियाय मारे और गेहूं का दाना बन जा அது அழுக்கு பட்டுறோம் नहीं मैल लग जाएगा அது என்னுடைய இதை இலக்கணும் அது இலக்கணும் नहीं मुझे ये खोना पड़ेगा उसे गवाना पड़ेगा यीशु வேண்டும் தியாகம் வேண்டாம் हां यीशु चाहिए लेकिन त्याग भरा जीवन नहीं चाहिए यीशुடைய ஊழியம் வேண்டும் பிரதிஷ்டை வேண்டாம் यीशु की सेवकाई चाहिए
चाहिए लेकिन समर्पण नहीं चाहिए இதுதான் இன்றைக்கு பலருக்குற போராட்டங்கள் यही आज के दिन बहुतों की समस्या है இயேசு இயேசு என்று விரும்புகிறீர்கள் இயேசு இயேசு करके चाहते तो है வசனத்தின்படி வாழ சில தியாகங்கள் மேற்கொள்ள உங்களால் முடியவில்லை लेकिन वचन के मुताबिक जीवन व्यतीत करने के लिए त्याग प्रस्तुत करने के लिए आपसे नहीं होता है அதுக்கு ரொம்ப சிந்தித்து தயங்கி கொண்டிருக்கிறீர்கள் और ये करने के लिए बहुत संकोच करते हैं இயேசு தட்டி கொண்டே நிற்கிறார் लेकिन प्रेमी कटकटा रहा है ஆனால் ஒன்று உங்களுக்கு தெரியுமா लेकिन क्या एक विषय आप जानते हो परमेश्वर ने कहा है என் ஆவி என்றைக்கும் மனுஷனோடு போராடுவதில்லை मेरी आत्मा निरंतर मनुष्य के साथ नहीं संघर्ष करेगी அதே மாதிரி தான் और इसी ही प्रकार இங்க நேசரும் எப்பவும் தட்டி கொண்டிருக்க மாட்டான் यहां प्रेमी भी हरदम कटकटाते नहीं रहेगा இது உங்களுக்கு கிடைத்த நல்ல ஒரு காலம் ये तुम्हें मिला हुआ एक अच्छा वक्त ஆவியானவர் உன்னோடு போராடி கொண்டார் आत्मा परमेश्वर तुमसे संपर्क कर रहा है மகனே நீ இந்த காரியத்தை செய் ஏ बेटा तू ये काम कर दे மகளே நீ ஞானஸ்நானம் பெறு बेटी तू बपतिस्मा ले ले அட இந்த மாதிரி சில தடைகளை யோசிச்சிட்டே இருக்கீங்க लेकिन इस प्रकार की कुछ रुकावट को सोच रहे हैं மகனே நீ கர்த்தருடைய ஊழியத்துக்கு வா बेटा तू परमेश्वर के सेवकाई में प्रवेश कर दे உங்களுக்கு விருப்பம் இருக்கு तुम्हें चाहत है அட வேற ஏதோ தடைகள் लेकिन और कोई रुकावट भी है சிந்தித்து கொண்டே இருக்கிறீங்க उसके सोच में आप लगे हैं காலங்கள் போய் கொண்டிருக்கிறது समय बीत रहा है இன்னும் கர்த்தர் இந்த கன்வென்ஷன் நாளிலே உன்னோடு பேசிக்கொண்டிருக்கிறார் आज भी इस कन्वेंशन के दिनों में परमेश्वर आपसे बातचीत कर रहा है அப்புறம் பாத்துக்கலாம் बाद में देखो அடுத்த கன்வென்ஷன் முன்னாடி பண்ணிக்கலாம் अगला कन्वेंशन से पहले में कर लो அப்படியெல்லாம் காலதாமதம் பண்ண கூடாது नहीं ऐसा देर ना करें தேவனுடைய ஆவி என்றைக்கும் உன்னோடு போராடுவதில்லை परमेश्वर का आत्मा हरदम तुमसे संघर्ष नहीं करेगा परमेश्वर என்றைக்கும் ஓன் வாசல்ல நின்னு தட்டி கொண்டிருக்க மாட்டார் प्रेमी हमेशा तुम्हारे द्वार में खड़े होकर कटकटाता नहीं रहेगा हालेलुया हालेलुया இவள் இன்னும் சொல்லுகிறாள் अब ये और भी कहती है நான்காம் வசனத்திலே चौथा वचन में இப்படி லேட் ஆயிட்டு இருக்கும்போது इस प्रकार जब देर हो रही नेशर तमद कई कदम द्वार तीन वड़िया नीटीना तब प्रेमी अपने हाथ को दरवाजे के से छेद से भीतर डाल दिया उड़ने यन उल्लम अगर निमित्तम थोंगी नदी तब तुरंत मेरा हृदय उसके लिए उमड़ उठा हालेलुया हालेलुया इप कर्तर अवल को उदवी सही रहा अब परमेश्वर ने उसके लिए मदद की एना अवल का आशा इरुक आना सब तड़ेगल उल्लतले इरुक क्योंकि उसके अंदर चाहत है लेकिन कुछ रुकावट भी है इदु कर्तर को तेरियम ये परमेश्वर जानते हैं ஆகவே அவர் அவருடைய கையை காண்பிக்கிறார் இஸ்லே பிரேமி अपना हाथ को दिखाया அது கண்ட உடனே இவளுக்கு உள்ளம் பொங்கினது और उसके हाथ को देखते ही इसकी दिल उमड़ उठी उनके தடைகளை மீறி நீ எழுந்து வருவதற்கு और तेरे रुकावट को तोड़कर आगे बढ़ने के लिए சிலவேளை கர்த்தர் சத்தத்தை மட்டுமல்ல ஒரு காட்சியையும் காட்டுகிறார் कई बार परमेश्वर ना केवल आवाज सुनाते कई बार दृश्य भी दिखाते हैं அது ஒரு தரிசனமாக இருக்கலாம் शायद वो एक दर्शन भी हो सकता है நடக்கிற ஒரு அற்புத நிகழ்ச்சியாக இருக்கலாம் शायद आपके जीवन में होने वाली कोई अद्भुत घटना भी हो सकता है ये भी எழுப்புவதற்காக तेरे दिल को उत्साहित करवाने हेतु இன்னும் நேசரண்டை வருவதற்காக और भी तू प्रेमी का निकट आने के लिए தடைகளை நீ தாண்டுவதற்காக तेरे रुकावटों को तू पार करने के लिए ஒரு தரிசனத்தை உனக்கு தரலாம் परमेश्वर कई बार तुझे दर्शन दिखा सकता है ஆச்சரியப்படத்தக்க ஒரு அற்புதத்தை வாழ்க்கையில நடப்பிக்கலாம் कुछ ऐसे अद्भुत कार्य कर सकता है जिससे तुम अचंभित होवे उड़ने हमारे उल्लम पोंगो तुरंत हमारा हृदय उमड़ने लगेगा हालेलुया हालेलुया ये कत्तर तरगरे और उयर मीटसी का अनुग्रह और ये परमेश्वर के ओर से मिलने वाली एक बहाल की अनुभव इवड़े उल्लम पोंगिनदु भाई इसकी दिल उमड़ उठी उड़ने इवळ எழுந்தாள் तुरंत ये जाग उठी इवळ போய் கதவை திறக்கிறதுக்கு கதவு பக்கம் போய்ட்டா अब ये जाकर दरवाजा को खोलने के लिए दरवाजे के पास चली गई அந்த கைப்பிடியின் மேல் தன் கையை வைத்த பொழுது और दरवाजे के उस पर जब दरवाजे पर हाथ रखी இப்ப பாருங்க கையில இருந்து வெள்ளை போளம் வடிகிறது अब देखिए उसके हाथों से गंदरस टपकने लगा ஏற்கனவே இருந்த தடைகளை இப்ப ஜெயித்து விட்டாள் पहले जितने भी रुकावटें उसे पार कर दी கதவு பிடியில கை வச்சாச்சு अब दरवाजे को खोलने के लिए हाथ जब रखी जस्ट தரக்கணும் அவ்வளவுதான் अब सिर्फ दरवाजे को खोलना है बस அங்கே ஒரு தடையை பாருங்க अब यहां पर एक रुकावट को देखिए கையை கொண்டு கைப்பிடியில வச்ச உடனே और जब दरवाजा खोलने के लिए हाथ रखी मतलब தைலலாம் பூசிட்டு படுத்திருந்திருப்பா போல और शायद लगता है कि इत्र तमाम लगाकर लेटी होगी அது அப்படியே வடியும் अब टपकने लगा और ना आधा बात था कुछ नया तुरंत थोड़ी देर टपकने पर ध्यान दे दिया डिस्ट्रैक्शंस देखिए क्या ही आकर्षण
इधर मनि यही है जो रुकावट आज के दिन मनुष्य के जीवन में आता है नी पढ़े तड़ेला माती वांगाची नी तूने पुराने रुकावट को पार करके आ चुका है पक्कतले वांगाची लेकिन तू बगल आ गया है उनको येशु के नडुले ओर कदम मट्टुम अब येशु और तेरे बीच में सिर्फ एक दरवाजा ही बचा है जस्ट तो तरकन अवलोदा सिर्फ खोलना ही है बस अंद नेरम बात कवना इंगे पो अब उस समय पर ध्यान कहां पर भटक गया दालिंदु बोगरा ओर उलग आडंबर ये नाशवान दुनियादारी दुमदा अनेक देव பிள்ளைகளுக்கு இது ஒரு பெரிய சோதனை बहुत सारे परमेश्वर के लोगों के लिए एक बहुत बड़ी समस्या है சோதனை நெருங்கி பழகி வருவார்கள் कि यीशु के साथ मिलकर जीवन बिताते हैं उसका फ्रेंड्स तो பழகா வருவார்கள் और एक कदम दो कदम बढ़कर शांतार रीति से आगे बढ़ते हैं बात பணத்துக்கு நேரா அந்த சிந்தனை போய்டும் तब अचानक उनकी विचार पैसे की ओर भटक जाते हैं பொருளாச और वस्तु की लोभ पदवी आशे और पद की लोभ आडंबर आशे और धूमधाम की लोभ एंगो तिरंबि विडुगर कहीं ना कहीं भटक गया இது ரொம்ப ஒரு தோல்வியான விஷயம் ये बहुत ही पराजय का विषय है அத பார்த்துட்டு இருந்தா अब ये जब देखती रही அப்புறம் சொல்லுகிறாய் तब उसके बाद कहती है ஆறாம் வசனத்திலே छठे वचन में ये नेसरக்கு கதவை திறந்தே मैंने अपने प्रेमी के लिए द्वार तो खोला எல்லா தடைகளும் மீறி வந்து கதவை திறந்தாள் और सारी रुकावट को पार करते हुए द्वार को खोल दिया ये नेसरो இல்லை परंतु मेरा प्रेमी नहीं था போய் விட்டா चला गया देखिए क्या ही बड़ा पराजय है देखिए क्या ही बड़ा हार है नेर तट्टी कुंडे निंदा इतनी देर कटकटाता रहा अंदर समय लानी वीणडित्तु कोंडिरुंदा उस समय को तूने व्यर्थ चुका दिया इप्पो नी वंदु तोरक्किराय अब तू आकर खोल तो दिया अवर इल्ले लेकिन वो नहीं अवर पोय विट्टा वो निकल गए नल्ल तरुणत्तै इळंदाय अच्छे मौका को तूने गवा दिया वाली बतंबी तंगची जवान भाई बहन कत्तर वो ये दया तट्टी कौन रख रहा परमेश्वर तेरा हृदय को कटकटा रहा है वासल पड़ी लेंदर तट्टे करे जी हाँ प्रवेश द्वार में हो करके कटकटा रहा और वो ने अनसत्य ते गेट कदम भी तरंदा यदि कोई मेरी आवाज सुनकर द्वार को खोल दे ना अवन कुल प्रवेश तवनोड भोजन पड़ू तब मैं प्रवेश करूंगा और उसके साथ भोजन करूंगा नोड भोजन और वह भी मेरे साथ भोजन करेगा वेलिपडतल मूं प्रकाशित वाक्य का तीन का அதே போல இன்று உன் கதவை கதவை தட்டி கொண்டிருக்கிறது और इसी प्रकार आज तेरा हृदय नाम का द्वार को खटखटा रहा है येशुவின் சத்தத்தை யார் கேக்குறீங்களோ आप में से जो कोई येशु की आवाज सुनते हो येशுவின் தரிசனத்தை யார் பெற்றீர்களோ जो कोई आप में से येशु के दर्शन को पाया हो உடனே உங்கள் இதய கதவை திறப்பீர்களாக तुरंत आप अपने हृदय के दरवाजे को खोल दो நாட்களை கடக்காதிருங்க दिन को व्यर्थ न बिताएं काल தாமதம் செய்வது பொல்லாப்பானது देर करना देर लगाना बुरा है காலதாமதத்தினால் अनेक ஆசீர்வாதத்தை அடைந்திருக்கிறீர்கள் और आप में से कई सारे देर लगाने से कई आशीष को गवाए हैं இவர் காலதாமதம் செய்தபொழுது இயேசுவையே இழந்தார் देखिए जब इसने देरी कर दिया तब यीशु को गवा दिया அன்பு சகோதரனே சகோதரியே பிரிய பாய் பெஹனோ இன்று நீ இயேசுவுக்கு வேண்டும் आज तू यीशु के लिए चाहिए நாளை வருகிறேன் சொன்னா அவருக்கு தேவையில்லை यदि तू कहेगा कि मैं कल आऊंगा तो यीशु नहीं चाहेगा வாலிப காலம் முடிஞ்ச பிறகு நான் இயேசு मैं अपने जवानी समाप्ति होने पर यीशु के लिए जीऊंगा இல்லை இயேசு உன்னை இப்பொழுது வேண்டும் என்று அழைக்கிறார் नहीं இயேசு तुझे आज चाहता है और आज ही बुलाता है அந்த கழுதை குட்டி அவிழ்த்து கொண்டு பாருங்கள் उस गधे के बच्चे को खोल लाइए யாராவது கேட்டால் இது ஆண்டவருக்கு வேண்டும் என்று சொல்லு यदि कोई पूछा तो जवाब देना कि ये प्रभु चाहते हैं मांगते हैं இன்றைக்கு வேண்டும் आज चाहिए நாளைக்கு பிரயோஜனம் இல்லை कल इसका कोई उपयोग नहीं இன்று இயேசு உன்னோடு பேசும் பொழுது आज जब இயேசு तुझसे बातचीत இந்த பரிசுத்த வாழ்வுக்கு உன்னை ஒப்புக்கொடு இஸ் பவித்ர ஜீவன்கே तुझे सौंप दे இந்த இயேசுவனை அழைக்கும் பொழுது आज जब இயேசு तुझे बुलाए ஒரு ஊழியத்தை செய்ய உன்னை அர்ப்பணி उसकी சேவகாய் நிபாணக்கே तुझे सौंप दे உன்னுடைய ஓன் டைம் எடுக்கலாம் பார்க்காத तू अपना समय मत निकालना உன்னுடைய சிந்தனைகளை ஆலோசனைகளை அவருக்கு சொல்லி கொண்டிருக்காத तू अपना सम्मति अपनी सलाह परमेश्वर को मत बताना ஆண்டவர் ஆலோசனை சொல்ல நீயா परमेश्वर को सम्मति देने के लिए तू है कौन அவர் ஒன்றும் தெரியாமல உன்னை இன்று அழைக்க क्या वो कुछ भी जाने बिना आज तुझे बुला रहा है सर्व ज्ञान मुल्ला नहीं वो सर्व ज्ञानी है अब इंद्र अलैता इंद्र वा अगर वो आज बुलाता तो आज आज जा यीशु मत्तै वो अलैता यीशु ने मत्तै को बुलाया आय तुरयिल वेले बार चुकन रंद जब महसूल दफ्तर में काम कर रहा था उड़ने अवर के
पिन चंदा तुरंत उसके पीछे हो लिया इन अंजोश और रिटायरमेंट करके अंदर हे प्रभु विश्राम पाने के लिए और पांच साल बाकी है अब बेनिफिट चलान कर तब हमें सारे फायदा हमें प्राप्त होगी अपना ओली तो अंदर रहे उसके बाद सेवकाई में आ जाऊंगा अब बढ़िया अल्ले नहीं नहीं यीशु इपड़े ने अड़ेगिरा यीशु आज इस वक्त तुझे बुला रहा है अड़े पिन सत्य के सभी को उसके निमंत्रण की आज्ञा पालन कर और अड़ेकर नेर तो लेने ओप कर उसके निमंत्रण के उसी घटी तो सौंप दे उनको असदियान नेर तो ली वरवा यंदा तो अपने फुर्सत लेकर यदि आएगा अबर इल्ले तो वो नहीं होगा हालेलुया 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 के मट्टम अल्ले ये ना केवल सेवकाई की बात में वाइल कतर यदि पेशना परंतु जीवन के दरमियान परमेश्वर कुछ भी क्यों ना बोले तुरंत करने लगे उड़ने गिल पड़ी तुरंत आज्ञा पालन कीजिए इवल अंदर बाक्य तो इलंदा इसने अब ये सो भाग्यता को गवा दिया हालेलुया हालेलुया यीशु नमड़े वीटले वर वेंडो यीशु हमारे घर पर आना है अदरक नाम आयतमा इरक वेंडो इसलिए हम तैयार रहना है और वंद कदवई तटम पड़दे वो आकर जब दरवाजे को कटकटाए आलो दामदम सैयाद रे तब देर ना लगाइए हालेलुया हालेलुया और तंद वस्त्रंगले पादगात कोल्ले उसके दिए हुए वस्त्र की रखवाली कीजिए और काग यंद त्यागम सही आयतमा इरक उसके लिए किसी भी हद में जाकर त्याग करने के लिए तैयार हो जाइए हालेलुया हालेलुया तिबेरी कड़करे ले तिबेरी किनारे समुद्र के किनारे में पेद्रो पिनवांगी पोई सीशरगले ला सेत मीन पिडित मीन पिडिक पोन पळदे पत्रोस जब पीछे हो गया और छेलों को मिलाकर जब मच्छी पकड़ने गया परिसर तुरंत वरंदो येशु என்று பார்த்த உடனே आखिर जब फिर से आकर येशु को देख लिया बोट लंद कुदिचकार तब नाव में से कूद लिया எப்படி பட்ட அன்பு பாத்தீங்களா देखिए क्या अनोखा प्रेम है அப்படி பட்ட மனிதர்கள் தான் இயேசுக்கு பயன்படுவார் और इस प्रकार की जिनमें गहरी प्रेम है वही लोग येशु के लिए इस्तेमाल होंगे अब येशु वो है यीशु उड़ने कूद चाहे जैसे जान लिया तुरंत खुद ही मार लिया इनोर मुरई दूसरी बार यीशु कड़ल मेल नडंद वर रहा है यीशु मसीह समुद्र पर छल कर आया और यीशु जब जान लिया कि ये यीशु है ना नानो कड़ल मेल नडंद उनके किट वरनो तब सोचा कि मैं भी छल कर समुद्र में तेरे पास आऊंगा मतलब शीशे ला नजर पांगे बाकी सारे छेले सोचे होंगे और नडंद पड़ल ला ना वर पर आ रहे वो चलते हुए कहां पर आएगा नाव पर तो आएगा 2 निमिष वेट करने ना नमक किट वंदर वर अगर 2 मिनट हम धीरज रखेंगे तो हमारे पास आ जाएंगे अदन कडल मेल नडंद और पकतल नी पोनो ये क्या चाहते कि समुंदर पर चलकर उसके पास जाने की इच्छा अना यीशु अदे संतोषमा ये पकड़ लेकिन ऐसा करने पर यीशु प्रीति हुआ वाह इंदु सुनना कहा कि आजा हालेलुया हालेलुया यीशु अपने बटावा यीशु इस प्रकार के हैं यीशु वरगरा यीशु आ रहा है एनडतिल दान वरगरा कि हमारे पास ही आ रहा है अना कडल मेल नडंदवर संदिकनो लेकिन मैं चाहता हूं कि जल पर चलो हमसे संबंध करो இதெல்லாம் பேதுருடைய உள்ளத்துல அந்த அன்பு அக்கினியா எரிகிறது காட்டுகிறது और ये सारी बातें वो दर्शाते हैं जो पत्रुस के दिल में परमेश्वर के प्रति प्रेम सुलगते हुए यीशु மேல் அவ்வளவு அன்பு நமக்கு வேணும் यीशु का प्रति इतना गहरा प्रेम हमें होना चाहिए அவருடைய அன்பை விட்டு நம்மை பிரிப்பவன் யார் उसके प्रेम से हमें जुदा करने वाले है कौन असिया पटिरिया भूख हो या भूखापन हो எந்த இல்லாம इन सुनले वंदा और कोई भी कंगालपन क्यों ना जाए यीशु के नाम तिरकाय अडीबडा वेंडी सुरक्षालिक पोंडे सुनले यीशु मसीह के नाम के खातिर मार क्यों ना खाना पड़े या बंदीगृह में क्यों ना जाना पड़े यीशु के नाम के निमित्त मरणमडे वेंडी सुनले वंदा यीशु मसीह के नाम के कारण मृत्यु की सामना क्यों ना करना पड़े यीशु के अनबे विट नमई परिपवन या लेकिन कौन है जो मसीह का प्रेम से हमें जुदा करे इतने वीर द वार्तायोड सेरंद हालेलुया சொல்ல முடியும் इस वचन के साथ मिलकर हालेलुया यहाँ तक प्रेम की बरकत बहना है मनवाळनोड वीटले अनुभवम और दुल्हा के साथ हमारे घर का अनुभव रेंडावद अनुभवम दूसरा अनुभव वासिंगल उन्नत पाट्टु 7:12 पढ़िए श्रेष्ठ गीत का 7:12 हालेलुया हालेलुया इंगे சொல்லப்பட்டிருக்கிறது यहां पर बताया गया है कि यीशु
மணவாளனோடு தோட்டத்தில் செல்லுகிற ஒரு அனுபவம் கி துல்லா கே சாத் பகிச்சே மே செல்லே கா ஏக் அனுபவம் நான் முதலே சொன்னேன் என் நேசரோடு என் வீட்டிலே மேனே பஹலே பதாய கி பிரேமி கே சாத் ஹமாரே கர் பர் இரண்டாவது அனுபவம் ஆர் துஸ்ரா அனுபவம் கியா ஹே என் நேசருடன் தோட்டத்திலே கி மேரா பிரேமி கே சாத் பகிச்சே மே அல்லேலூயா அல்லேலூயா இந்த அனுபவம் தேவ பிள்ளைகளுக்கு தேவை யே அனுபவம் பரமேஸ்வர் கே வியக்தியோ கே லிய அவசியக்தா ஹே வீட்டிலே இயேசுவோடு வாழ்கின்ற ஒரு வாழ்க்கை और घर में होने के दौरान यीशु के साथ जीने का एक अनुभव तोटतले यीशुओडे और दूसरा बारी में परमेश्वर के साथ होने का एक अनुभव तोटम என்பது சபையை காட்டுகிறது बारी बगीचा यानी कलीसिया को दर्शाती है यशाया 5:7 ले பார்க்கிறோம் यशाया नबी का किताब 5:7 में पढ़ते हैं தேவனுடைய ஜனங்களே அவருடைய திராட்சை தோட்டம் कि परमेश्वर के प्रजा उसके लिए दाग की बारी है இப்பொழுது சபையிலே நாம் கிறிஸ்துவோடு இருக்கின்ற அனுபவம் अब कलीसिया में मसीह के साथ बने रहने का अनुभव மணவாளன் இதோ சீக்கிரமாய் வருகிறேன் சொல்லுகிறார் देखो दूल्हा कहता है कि मैं शीघ्र आ रहा हूं மணவாட்டி சபை அவருக்கு ஆயத்தமாகும்படி और दुल्हन கலிசியா उसके आगमन के लिए तैयार होने हेतु ஒவ்வொருவரும் நம் தனிவாழ்விலே இயேசுவோடு வாழ பழக வேண்டும் हम में से प्रत्येक व्यक्तिगत जीवन के दौरान यीशु मसीह के साथ मिलकर जीने का अनुभव को बढ़ाना है இரண்டாவது சபை கூடி வருகையிலே और दूसरा கலிசியா के एकत्रित होने में நாம் இயேசுவோடு இருக்கும் அனுபவத்தை அடைய வேண்டும் और यीशु के संग रहने का अनुभव को पाना है சபை கூடுதல் என்பது கலிசியா का इकट्ठा होने का मतलब क्या है உலகத்திலுள்ள மற்ற எந்த கூடுகைகளை விட மிக வித்தியாசமானது संसार के बाकी सारे संकटों से கலிசியா का संकटन विशेष है உலகத்திலே பல கூட்டாண்மைகள் ஐக்கியங்கள் அமைப்புகள் உண்டு और इस संसार में बहुत सारे संकटन है बहुत सारी संस्थाएं हैं அந்த சபை என்பது ரொம்ப வித்தியாசமானது परंतु கலிசியா இன்மே से हटकर है சபை என்பது இயேசுவோடு நாம் கூடுகிற கூட்டம் கலிசியா ऐसी संगति है जहां पर हम यीशु के साथ मिलते हैं और जीवन वाला कुंटा ये संकति एक जीवित संकति है மரணத்தோடு தொடர்புடைய கூட்டம் और इस संकति की संपर्க स्वर्ग के साथ है இது நித்தியத்துக்கான தாக்கங்களை உண்டு பண்ணக்கூடிய ஒரு கூட்டம் और यहां पर ऐसे प्रभाव होते हैं जो सनातन जीवन की இந்த சபையாகிய தோட்டத்திலே ये கலிசியா नाम की बारी में இயேசுவை நீங்கள் அனுபவிக்கிறவளாய் இருக்க வேண்டும் आप यीशु को अनुभव को पाना है ஒவ்வொருவரும் சபைக்கு வரும்போது இந்த சிந்தை இருக்கட்டும் आप में से प्रत्येक கலிசியா के கலிசியா में आते समय ये विचार होवे ஞாயிற்றுக்கிழமை में आराधना के வரும் பொழுது रविवार की आराधना में आते समय வசனம் சொல்லுகிறது வசன கேட்டா है அவர் வாசல்களில் துதியோடும் उसके द्वार में स्तुति के साथ பிரகாரங்களில் புகழ்ச்சியோடும் பிரவேசித்து उसके आंगन में मगन के साथ प्रवेश करूं கர்த்தருடைய சபை குறித்து அவ்வளவு சந்தோஷம் ஏக ஓகே கலிசியா के प्रति बहुत ही मगन வாசல் வரும் பொழுதே துதி ஸ்தோத்திரம் प्रवेश में आते ही स्तुति धन्यवाद பிரகாரம் காம்பவுண்ட் आंगन यानी द्वार के पास காம்பவுண்ட் குள்ள வரும் பொழுதே கர்த்தரை புகழ்த்தும் புகழ்ச்சி காம்பவுண்ட் में प्रवेश करते ही यहोवा की गुणगान करना இந்த அனுபவம் நமக்குள் வேண்டும் ये अनुभव हमारे अनिवार्य है சகோதரனே சிந்தித்து பாருங்கள் பாயோ சர்ச் करके देखो கர்த்தரை ஆராதிக்கிற ஆராதனை உங்கள் உள்ளத்தில் சந்தோஷமாய் இருக்கிறதா यहोवा की आराधना करने से क्या आपके दिल में मगन होता है ரட்சிக்கப்பட்ட ஆரம்பத்தில் எவ்வளவு மகிழ்ச்சியாய் ஓடி வந்தீர்கள் உத்தார் பாயே हुए शुरुआत के दिनों में क्या ही मगन के साथ दौड़ रहे थे இன்றைக்கு அந்த உற்சாகத்தின் ஆவி உண்டா लेकिन आज क्या वो जोश की आत्मा कहां पर है கடமையாக கடமைக்காக ஞாயிற்றுக்கிழமை ஆராதனைக்கு செல்லுகிறீர்கள் நான் सिर्फ கர்த்தவிய को निभाने के लिए रविवार की आराधना में शामिल होते हैं கடமைக்காக தான் கன்வென்ஷன் க்கு வருகிறீர்கள் நான் सिर्फ கர்த்தவிய को निभाने के लिए கன்வென்ஷன் की आराधना में सहभागी होते हैं உங்கள் இதயத்திலே ஒரு மாற்றம் வர வேண்டும் आपका हृदय में आज एक परिवर्तन होवे கர்த்தரோடும் கர்த்தருடைய பிள்ளைகளோடும் சேருகிறது சந்தோஷம் பரமேஸ்வர் और பரமேஸ்வர் के संतान के साथ जोड़ने में कुशलता है குடும்பத்துல ஒரு கல்யாண வீட்டுக்கு போறது சந்தோஷத்தை பார்க்கலாம் परिवार में एक विवाह के घर में जाने से जितनी खुशी मिलती है उससे बढ़कर ஞாயிற்றுக்கிழமை की आराधना करने के लिए संतोष அதிகமாக இருக்க வேண்டும் परिवार की आराधना में आने के मामले से हमें अधिक खुशी प्राप्त होनी है கன்வென்ஷன் करने के लिए संतोष அதிகமாக இருக்க வேண்டும் கன்வென்ஷன் में आने का सोचकर ज्यादा खुशी उमड़ना है தோட்டத்திலே இயேசுவோடு வர வேண்டும் बगीचे में இயேசு के संग मिलकर आना है हालेलुया हालेलुया सभी கூடி வரும்பொழுது जब हम கலிசியா एकत्रित होते हैं यीशु நம் நடுவில் வருகிறார் यीशु हमारे बीच में आते हैं இப்பொழுது यीशु நம் நடுவில் உண்டு अब इस वक्त यीशु हमारे बीच में है कितने பேர் விசுவாசி कितने जन विश्वास करते हैं हालेलुया हालेलुया பரிசுத்த ஆவியானவர் இங்கே உண்டு பவித்திர ஆத்மா यहां पर मौजूद है பரிசுத்த தூதர்கள் உண்டு பவித்திர संत यहां पर मौजूद है சாத்தானும் சுத்தி சுத்தி இருப்பான் स्वर्गदूत பரிசே यहां पर है शैतान भी यहां पर है எல்லாம் சேர்ந்த கூட்டம் தான் சபை கூடுகிறது என்பது கலிசியா का संकट ஞானே
यहाँ पर इन सभी का झुंड भी होते हैं देवम येशु கடந்து வருகிறார் परमेश्वर येशु आते हैं பரிசுத்தாவியானவர் ஒரு ஊழியம் செய்ய கடந்து வருகிறார் பவித்திர ஆத்மா भी சேவகாய் நிவாணி आते हैं தூதர்கள் தங்கள் பணிவிடைகளை செய்து கொண்டே இருக்கிறார் வரிசே अपने कामों को निभाने आए हैं சாத்தாம் பிரசங்கம் கேட்கிறதுக்காக வர்றான் और शैतान क्यों आता है संदेश सुनने அவன் உங்களோட நல்ல பிரசங்கம் கேட்பான் वो आपसे भी बेहतर संदेश सुनता है எதுக்கு கேக்குறான் தெரியுமா क्यों सुनता है जानते हो நீங்க எந்தெந்த தீர்மானம் எடுத்தீங்களோ அதை எப்படி எப்படி குழப்பலாம்னு திட்டம் போடுறதுக்கு கி இஸ்லே சைத்தான் आता है कि आप जो भी निर्णय लेते हैं आपके निर्णय को तोड़ने के लिए उसमें फूट डालने आता है அதனால நீங்க இங்கிருந்து பிரசங்கம் கேட்டு போன உடனே அவன் வழியில நிப்பான் இஸ்லே आप जैसे यहां से संदेश सुनकर लौटते तो मार्ग में आ जाएगा பறவைகள் பொறுக்கிறது போல வசனத்தை பொறுக்க முயற்சிப்பா और रास्ते में आकर के जिस प्रकार पक्षी उठाकर ले चलते उस प्रकार सुने हुए वचन को उठाने आ जाएगा எந்த வசனத்தின் படி வாழணும்னு நினைக்கிறீங்களோ அதுக்கு உபத்திரவங்களை கொண்டு வருவான் और जिस वचन के मुताबिक जीने का आप निर्णय लेते हैं उसके रुकावट ला जाएगा ஆனால் உலகத்தில் இருப்பவனிலும் உங்களில் இருக்கிறவர் பெரியவர் परंतु जो आपके अंदर है वो उतनी महान है जो संसार में है அவரும் சுமார்க்க மாட்டார் वो भी छुप नहीं बैठे பரிசுத்தாவியான நம்மோடு வருவார் पवित्र आत्मा भी हमारे संग चलेगा ஆவி மூலம் இயேசு நம்மோடு இருப்பார் आत्मा के जरिए இயேசு हमारे साथ रहेगा அவருடைய தூதர்களுடைய பணிவிட இங்கு மட்டுமல்ல எப்பொழுதும் நமக்கு உண்டு उसके स्वर्ग दूत की सेवाएं ना सिर्फ यहां हरदम हमारे साथ இந்த பிசாசின் கிரியைகளை எளிதாய் நாம் ஜெயிக்கலாம் ये शैतान की कामों को आसानी से हम जीत सकते हैं हालेलुया हालेलुया ஆனா நம்ம இதயம் அதற்கு ஆயத்தமா இருக்க வேண்டும் लेकिन हमारा मन तैयार रहना है நம்ம இதயம் எந்த பக்கம் இருக்குதோ அங்க தான் ஜெயம் क्योंकि हमारा हृदय जहां पर हो उसी पक्ष में विजय प्राप्त होगी अमेरिका देश में ரொம்ப வல்லமையான படையை கொண்ட தேசம் एक महाशक्तिशाली देश है ஒரு முறை வியட்நாம் யுத்தத்தில் एक बार வியட்நாம் युद्ध के दौरान படு தோல்வி அடைந்தார் कि हार गए थे அது என்ன என்று பார்க்கும்போது जब हार की सामना हुई तब उन्होंने सोचा அவர்கள் ரொம்ப படை வலிமை கொண்டவர்கள் தான் तब उनकी फौज में खूब क्षमता होने के पश्चात வியட்நாம் இன் காடுகளுக்குள்ளே लेकिन வியட்நாம் के जंगलों में இவங்களால ஈடு கொடுத்து நிக்க முடியல ये दुश्मन की सामना नहीं कर पाए அவர்கள் காடுகளுக்குள்ளே கொரில்லா யுத்தம் செய்து பழகினவர் क्योंकि उनकी आदत थी जंगल में गोरिल्ला का युद्ध मचाते थे அந்த காட்டினுடைய சகலமும் உங்களுக்கு தெரியும் और जंगल के हर इलाका को वे छप्पा चार जानते थे காடு அவர்களுக்கு சகாயமா இருந்தனால அவங்க ஜெயித்தாங்க और जंगल उनके लिए अनुकूल होने के कारण विजय उन्हें हासिल हुई இந்த அமெரிக்கர்கள் தோத்தார்கள் कि ये अमेरिकी का हार हुई இதே மாதிரி தான் और इसी ही प्रकार क्रिकेट விளையாடுறவங்களுக்கு தெரியும் जब क्रिकेट खेल को जानने वाले जानते हैं पिच யாருக்கு சாதகமா இருக்கோ அவங்க ஜெயித்துるவாங்க और पिच மைதான் जिसके लिए अनुकूल हो उनकी विजय होती है அதே மாதிரி தான் और उसी ही प्रकार உள்ளோ யாருக்கு சாதகமா இருக்கோ அவங்க தான் ஜெயிக்கணும் हमारा दिल जिसके पक्ष में हो जीत वहां पर ही होगी நம்ம ஆண்டவர்க்காக வாழணும்ங்கற துடிதுடிப்போடு நின்றோம்னா கண்டிப்பா கர்த்தர் நம்முடைய வாழ்க்கையில ஜெயம் எடுத்து கொண்டே இருப்பார் अगर परमेश्वर के लिए जीने का धड़कन हमारे दिल में हो तो परमेश्वर हमें सहायता देते रहेगा நம்மले உலகத்தை நேசித்து அப்படியே வலிவி போற இதயமா இருந்தோம்னா சாத்தான் தான் ஜெயம் எடுத்து போயிரும் अगर हम स्वयं संसार की ओर आकर्षित किए जाएंगे हमारा मन पिसलने का हो तो शैतान की जीत हो जाएगी அதுவேండి கிறிஸ்துவுக்குள் ஒரு உற்சாக ஆவி நம்மை நிரப்பட்டும் इसलिए आज मसीह में एक उत्साहित की आत्मा में भर देवे கர்த்தருடைய தோட்டத்திலே கர்த்தரோடு வருகிற அனுபவம் யெகோவா की बगीचे में யெகோவா के साथ चलने का एक अनुभव ஏதோ நான் சபைக்கு வந்தேன் போனே அப்படி ஒரு தனிமையின் அனுபவம் அல்ல நாம் के लिए கலிசியா में आया चला गया ये एकांत की अनुभव नहीं होना चाहिए என்னேசரே வாரும் தோட்டத்துக்கு போவோம் बल्कि कहना कि मेरा प्रेमी आइए साथ चलिए हम बगीचे में जाएं हालेलुया हालेलुया விசுவாசிகளுக்கு நான் ஒன்றை சொல்ல விரும்புகிறேன் விசுவாசியों को मैं एक बात बतलाना चाहता हूं ஞாயிறு சபை கூடுதல் என்றால் एक रविवार की संगति आने ஒரு பாஸ்டர் அதற்காக சனிக்கிழமை எவ்வளவு ஜெபித்து ஆயத்தமாய் கடந்து வருகிறார் एक பாஸ்வான் ரவிவார் के लिए क्या करते हैं तैयार होने के लिए शनिवार का दिन को बिताते हैं விசுவாசிகளுக்குள்ளும் சில ஆயத்தங்கள் தேவை और விசுவாசியों के अंदर भी कुछ तैयारी की आवश्यकता है நீங்கள் முந்தின நாள் இரவு ஜெபத்திலே நீங்கள் இருக்க வேண்டும் प्रथम दिन यानी पहले का दिन रात आप भी प्रार्थना में बैठना चाहिए மற்ற நாட்களை விட சிறப்பாய் அன்றைக்கு ஜெபத்துக்கு ஒதுக்க வேண்டும் और बाकी दिनों से बढ़कर उस दिन ज्यादा समय प्रार्थना में खर्च करना है ஞாயிற்றுக்கிழமை அதிகாலையிலே ஸ்தோத்திரமும் துதியும் உங்களுக்கு வர வேண்டும் और रविवार के सवेरे सवेरे भोर में स्तुति धन्यवाद आपके मुंह से निकलना है 10 மணிக்கு ஆராதனைனா 9:55 காது நான் அங்க இருக்க வேண்டும் என்று நினைக்க வேண்டும் मान लीजिए अगर 10 बजे आराधना शुरुआत होता है तो आपके अंदर विचार होना चाहिए कि 9:55 में
उपस्थित हो जाओ ऑफिस करेक्ट टाइम पर कैसे दफ्तर में सही समय पर जाकर आप हस्ताक्षर करते हैं स्कूल करेक्ट टाइम पर अटेंडेंस और विद्यालय में सही समय पर जाकर हाजिर लगाते हैं चर्च के मतलब 10 मणिना 10 मणि के 11 मणि के वरे लेकिन जब कलीसिया का समय 10 है तो 10:30 11 बजे क्यों आते हैं சொல்லுங்கள் நீங்கள் உண்மையாய் தேவனை ஆராதிக்க வருகிறீர்களா கடமையாய் வருகிறீர்களா अब बताइए क्या आप असली ढंग से परमेश्वर की आराधना करने आते या कर्तव्य निभाने को आते हैं इन बातों को मरम्मत कराए साथ चले सिर्फ नामदारी विषय में जाने का चीज को अपने मन से हटा दीजिए अरे बोलो नाम आराधन और इसी प्रकार जब हम आराधना में शामिल हो बारुनेश्वर तोटा तुर्क कहना की हे मेरा प्रिय चलो हम बारी में चले यीशु के संग रहने का अनुभव பாடல்கள் பாடுவார்கள் और गीतों को गाते हैं आराधना செய்வார்கள் उपासना करते हैं அப்பறெல்லாம் நாம் இயேசுவோடு இருக்க பழக வேண்டும் उस दरमियान यीशु के साथ मिले रहने का अनुभव को पाना है அந்த பாடலில் இயேசு இல்லை என்றால் அந்த சபையில் என்ன கிரியை இருக்கும் गीतों के दरमियान अगर यीशु नहीं हो तो उस कलीसिया में क्या कार्य होगी அந்த ஆராதனையில் இயேசு இல்லை என்றால் சபையில் ஆராதனை என்ன பிரயோஜனம் அங்க கலீசியா के आराधना के दौरान यीशु नहीं हो तो आराधना की क्या हाल होगी அந்த பிரசங்கத்திலே இயேசு இருக்க வேண்டும் संदेश में यीशु होना चाहिए எல்லாவற்றிலும் இயேசு இருக்கும்போதுதான் பிரயோஜனம் हर चीजों में यीशु का होना ही वास है வாரம் நேசரே தோட்டத்திற்கு போவோம் चलिए प्रेमी हम बारी में चले அந்த தோட்டமாகிய சபைக்குள் நீங்கள் இயேசுவோடு இருக்க வேண்டும் बारी नाम के कलीसिया में अब यीशु के साथ रहना है நடைமுறையாய் சொல்லுகிறேன் கவனியுங்கள் और वास्तव रूप से मैं कहता हूं பாடல்கள் பாடும் பொழுது गीतों को गाते समय பாடலுடைய ராகத்துக்காகவோ தாளத்துக்காகவோ என்றல்ல और गीत के सुर या तालमेल के लिए नहीं நம்முடைய திறமையை வெளிப்படுத்துவதற்காக அல்ல या तो हमारे खूबी को प्रकट करने नहीं அந்த பாடலோடு இணைந்து இயேசுவை மகிமைப்படுத்துவதுதான் மேன்மை परंतु उस गीत के साथ मिल करके यीशु की महिमा करना ही खासियत है हालेलुया हालेलुया யாரோ பாடுகிறார்கள் நம்ம கேட்டுட்டு போறதுக்கு வரல कोई गाने दो हम सिर्फ सुनकर जाएंगे सुनने के लिए नहीं आते नामम பாடவே परंतु हम भी मिलकर का गाना हमारे पाटकार कड़े हम सभी गायक नहीं पाटकार अलग पाड़वा और गायक शानदार गीत गाते हैं आना नाम எல்லாரும் பாட வேண்டும் लेकिन हम सब गाना चाहिए हालेलुया हालेलुया எல்லாரும் பாடுகிறவங்களா இருக்க வேண்டும் हम में से सभी लोग गाना चाहिए பாடல் மட்டுமல்ல ना सिर्फ गाने में अदले இயேசுவை தியானிக்கிற அனுபவம் வர परंतु गाने के जरिए இயேசு का मनन भी करना है பாடலின் வார்த்தைகளோடு இயேசுவை தியானிக்கலாம் और गीत के वाक्य के जरिए यीशु का मनन करना है இன்னும் நான் விளங்கும்படி சொல்றேன் और भी आपको समझाने हेतु कहता हूं வாயிலிருந்து மட்டும் பாட்டு வர கூடாது ना केवल मुंह से गाना निकले இதயத்திலிருந்து வரணும் परंतु हृदय से गाना निकले அந்த பாடலின் வார்த்தைகளை இதயத்திலிருந்து எடுத்து பாடினால் மிகவும் பிரயோஜனமாய் இருக்கும் गाने की शब्द को हृदय से निकाल कर गाएंगे तो बहुत ही आपके लिए प्रयोजन बनेगा நாம என்ன பாடுகிறோம் हम क्या गाते हैं என்ன வார்த்தை क्या वाक्य निकालते हैं புரிந்து பாடுங்க गाने का शब्द अर्थ समझ कर गाना है। और ध्यान देख करके गाना है कलीसिया नाम के बारे में यदि यीशु हमें निरपी कोंड रखे तो यीशु हमें भरते रहना है हालेलुया हालेलुया आराधना செய்யும் பொழுது आराधना के समय हमारे हृदय पूर्वमाय कर्तरे आराधिक வேண்டும் तन मन लगा कर यहोवा की आराधना करना चाहिए ये पढ़ी पोन और रेंडे मोन वार्ते सोलिट नर्तिर कुडा सिर्फ हमारे आदत के मुताबिक जो शब्द हम जानते उन्हीं शब्दों को बोलकर आराधना करना है बल्कि हमारे दिल की गहराई से यहोवा की स्तुति करना है उसकी गुणगान उसकी सराहना करना है परिशुद्धावी தந்த கிருபைகளை வரங்களை பயன்படுத்தி ஆராதனை செய்ய வேண்டும் பவித்திர ஆத்மா की दी हुई अनुग्रह वर्धमान को इस्तेमाल करते हुए आराधना करना है இப்படி நாம் கிறிஸ்துவோடு அந்த ஆராதனையில் இருக்க வேண்டும் இந்த பிரகார் மசீ के संग मिलकर आराधना व्यतीत करें அதே போல ஒரு தேவ செய்தி கேட்கும்போது और इसी प्रकार जब हम ईश्वर के संदेश सुनने जाते हैं नाम அந்த வார்த்தைக்குள்ளாக இயேசு பேசுகிறதை எடுத்துக்கொள்ளவள்ளா இருக்கவே और उस वचनों के जरिए यीशु का वाणी को हम ग्रहण करना चाहिए அந்த கவனம் நமக்கு இருக்கவே ये सावधानी जनकम होनी चाहिए அதுதான் இயேசுவோடு இருக்கிற அனுபவம் यही है यीशु के साथ रहने का एक அனுபவம் இந்த இயேசுவை மறந்துட்டு लेकिन आज यीशु को भूलकर மற்றபடி சும்மா வந்து உட்கார்ந்துட்டு போனோம்னா ஒரு பிரயோஜனம் கிடைக்காது सिर्फ यूं ही आकर बैठने से कोई फायदा नहीं இந்த இயேசுவை உட்படுத்தி நம்முடைய ஆராதனைகளை
எல்லாம் செய்தோம் என்றால் மிகுந்த பிரயோஜனம் உண்டு இயேசுக்கு ஆதாரித் பேர் ஹம் ஆராதனை யா ஜோ குச் கரेंगे தப் ஹமாரே ஆசிஷித் ஹோகி ஹalleluya ஹalleluya சோ நாம் எப்பொழுதும் அந்த நம்முடைய ஆவி அங்க ஆண்டவரோடு இருக்கிற ஒரு அனுபவத்தை உடையவர்களாய் இருக்க வேண்டும் இஸ்லே ஹர்தம் आत्मा के तौर से हमारी आत्मा यीशु के साथ रहने का एक अनुभव हमें होना चाहिए हालेलुया हालेलुया पहले இடத்துக்கு போயிருக்கேன் मैं कई स्थानों में गया हूं और குறிப்பிட்ட இடத்துல சர்ச்சல ஒரு சர்ச்சல பிரசங்கம் பண்ணும்போது एक निर्धारित जगह पर एक कलीसिया में संदेश के दौरान அந்த சபையே அப்படியே ஆவியில நிரம்பிக்கொண்டே இருக்கிறது वो कलीसिया पूरी तरह से आत्मा में भरने लगी எனக்கு பிரசங்கம் பண்ண நல்லா இருக்கு मुझे संदेश देने के लिए अच्छा तो लगा ஆனா ஒரு டவுட் வந்துருச்சு लेकिन एक शक आ गया उनमें प्रसंगे கேக்குறாங்களா இல்ல ஆவியில நிரம்பிட்டிருக்காங்களா कि ये लोग सचमुच संदेश सुन रहे हैं या आत्मा में भर रहे हैं अरे இடையில ரெண்டு மூணு கேள்வி போட்டேன் तो अचानक बीच में मैंने दो तीन सवाल पूछा करेक्टா பதில் சொல்றான் जवाब तो बराबर दे दिया ஒரு ஆச்சரியமான அனுபவமா இருந்தது मुझे एक आश्चर्यजनक बात हुई அப்படியே ஆவியில நிரம்பி கொண்டே இருக்காங்க इसी प्रकार आत्मा की भरपूरी में बहते रहे அங்க இருந்து அல்லேலூயா ஸ்தோத்திரம் அன்னிய வர்ஷ சத்தமெல்லாம் வந்துட்டே இருக்குது और अचानक यहां वहां से அல்லேலூயா ஸ்துதி धन्यवाद अन्य भाषा की आवाजें सुनाई देती रही वार्ते करेक्ट आ कहकर लेकिन वचन को बराबर सुनते रहे हालेलुया हालेलुया अब नाम வந்து கிறிஸ்துவோடு இருக்கிற ஒரு அனுபவத்தை சபையிலே கொண்டு வர வேண்டும் इसलिए मसीह के साथ उसके संग रहने का एक अनुभव को कलीसिया में प्राप्त करना है मेरा प्रयोजनमाग இருக்கும் यह हमारे लिए बहुत ही लाभदायक होगा इस இடங்களிலே आज कुछ जगह पर சபைகளுக்குள் கூட பிரச்சனைகள் கலிசியா के भीतर में समस्या ரொம்ப சங்கடமான காரியம் बहुत ही दुख की बात है యేసు இருக்கிற இடத்துல எப்படி பிரச்சனை இருக்க முடியும் जहां पर యేసు हो वहां पर समस्या कैसे हो सकती है சண்டை வர முடியும் कैसे झगड़ा हो सकता है எப்படி பதவி சண்டை வர முடியும் कैसे पद के लिए झगड़ा हो सकता है வேற ஒரு பிரச்சனை எப்படி வர முடியும் ये तो दूसरे कोई समस्या क्यों आ सकता है அங்க என்னமோ நடக்குது वहां कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ घट रहा है యేసు இல்லை कारण యేసు नहीं है அதுக்கு யார் யாரையோ குற்றம் சொல்லலாம் लेकिन दोष और किसी पर हम क्यों ना लगाएं நம்மை தான் நாம் குற்றம் சொல்ல வேண்டும் लेकिन दोष हम अपने आप पर लगाना है நான் இந்த சபையிலே ஆண்டவரின கொண்டு வந்தார் कि मुझे परमेश्वर ने इस कलीसिया में लाया है இயேசுவோடு இந்த சபையிலே நான் பழகிக்கொள்ள வேண்டும் मैं हम यीशु के साथ एक अनुभव को इस कलीसिया के दौरान प्राप्त कर रहा हूं हालेलुया हालेलुया சபை के तले यीशु क्रिस्त कलीसिया का सिर है यीशु मसीह यीशु क्रिस्त यीशु मसीह அவர் இல்லாமல் சபை இல்லை उसके सिवा कलीसिया है नहीं அவர் சேவடா விட்டால் அவர் உலாவா விட்டால் ஒன்றும் பிரயோஜனம் இல்லை अगर उसकी टहल नहीं होता वो अगर नहीं मंडराता तो कुछ भी नहीं சபையாகிய தோட்டத்திலே மனவாளனோடு உலாவி கொண்டிருக்கிறேன் इसलिए कलीसिया नाम के बगीचे में हमारे दुल्हा के साथ हम चलते रहना है हालेलुया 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 देव सबईले देवन यंदरुलिना देव सबईले தேவன் எழுந்தருளினார் பரிசுத்தரின் மத்தியிலே பரம இயேசு உலாவுகிறார் பரிசுத்தரின் மத்தியிலே பரம இயேசு உலாவுகிறார் தேவ சபையிலே தேவன் எழுந்தருளினார் devasabaiile devanandarulina ayathode mai martiyode devane aaradhithe ayathode mai martiyode devane aaradhithe sabaiile devan darulina devan sabaiile devan darulina hallelujah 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 praise the lord மூன்றாவதாக tisra உன்னத பாட்டு 7 11 வாசிக்கலாம் श्रेष्ठ गीत का 7 का 11 वचन पढ़ेंगे
வாரும் என் நேசரே வயல்வெளியில் போய் கிராமங்களில் தங்குவோம் ஹே மேரே பிரேமியோ ஹம் ஹம் கேதோ மே நிகல் ஜாய் ஔர் காவோ மே ரஹே ஹல்லேலூயா ஹல்லேலூயா மூன்றாவது அனுபவம் தீஸ்ரா அனுபவம் என் நேசருடன் என் வயல்வெளியிலே மேரே பிரேமீ கே சாத் மேரே கேதோ மே என் வீட்டிலே நேசருடன் मेरे घर पर मेरा प्रेमी के साथ तोटத்திலே நேசருடன் मेरे बारी में मेरा प्रेमी के साथ என் வயல்வெளியிலே நேசருடன் आप मेरे खेतों में मेरा प्रेमी के साथ வயல்வெளி எதை காட்டுகிறது खेत याने किसे दर्शाता है அறுவடை ஸ்தலத்தை காட்டுகிறது और कटनी के फसल की कटनी को दर्शाता है அறுவடை களம் और कटनी की स्थान ஒரு சபையாகிய தோட்டத்துக்கு एक कलीसिया नाम के बारी के लिए சுற்றிலும் அறுவடை களங்கள் இருக்கின்றன चारों तरफ फसल की कटनी की स्थानें हैं சுத்தி வயல் நிலங்கள் இருக்கு चारों तरफ खेत है ஏனென்றால் இயேசு கிறிஸ்து எல்லா மனுஷர்க்காக தன் ஜீவனை கொடுத்தார் क्योंकि இயேசு மசீ सारे मानव जाति के अपने प्राण गवाया ஒருவனும் கெட்டு போகாமல் எல்லாரும் രക്ഷிக்கப்பட வேண்டும் என்று விரும்புகிறார் ये चाहता है कि कोई भी नष्ट ना बल्कि सभी का उद्धार होवे ஒவ்வொரு சபைக்கும் ஒரு அறுவடை களம் இருக்க வேண்டும் हर एक कलीसिया के लिए एक कटनी का समय होना है சபையானது வரக்கூடிய விசுவாசிகளுக்கு ஆனது மட்டுமல்ல और कलीसिया ना केवल आने वाले विश्वासियों के लिए है அந்த பகுதிகளிலே கர்த்தர் யார் யாரை தெரிந்து கொண்டிருக்கிறாரோ परंतु उन इलाकों में परमेश्वर ने जिन जिन्हें चुना हो और எல்லார் காரத்தானே இந்த ஊழியத்தை தேவன் தொடங்கி இருக்கிறார் उन सभी के लिए परमेश्वर ने सेवकाई को शुरुआत की है ஆகவே சபை ஆத்ம தரிசனம் உள்ளதா இருக்க வேண்டும் इसलिए कलीसिया में प्राण के प्रति बोझ होना चाहिए மனவாட்டியாகிய சபை மனவாளன் சிலுவையில் பட்ட வேதனைகளை நினைத்து பார்க்க வேண்டும் दुल्हन कलीसिया दुल्हा क्रूस पर जो उठाया उसके दुख का स्मरण करना चाहिए और ஒவ்வொரு சொட்டு இரத்தத்துக்கும் இந்த தலமுறையிலே புண்ணியம் சேர்க்கிறதாக சபை வழங்க வேண்டும் उसके प्रत्येक बोंद लहो के लिए कलीसिया यहाँ पर कटनी करना चाहिए और आत्मा करे नाम क्रिस्तु को नड़तुम बोलते जब हर एक प्राण को मसीह में अगुवाई करे परलोक ले दूध ले मती ले मिगंद संतोष मंडा तब स्वर्ग में स्वर्ग दूतों के बीच में बड़ी मगन होती है यहाँ दा यीशु पट्ट बाढ़ के लिए प्रयोजन मंडा क्योंकि यीशु मसीह का दुख उठाने के लिए प्रतिफल होता है यीशु बाढ़ बढ़ते रुकम बोलते और जब प्रभु यीशु मसीह ने यहाँ तक दुख सहा यीशु पट्टी मत सोलामल पोना मैं अगर यीशु मसीह के बारे में दूसरों को यदि ना सुनाओ येसुडे रत्तम वीणाई पो तो यीशु मसीह का खून का बहाया जाना व्यर्थ होगा இந்த தலமுறையில அந்த ரத்தம் வீணாய் போகும் और इस पीढ़ी में उसके खून बहा ஆகவே நம்முடைய கையில் தான் இருக்கிறது इसलिए जिम्मेदारी हमारे हाथों में है சுவிசேஷம் அறிவிக்க வேண்டும் சுசமாச்சார் சொன்னானா है ஆத்துமாக்களை ஆதாயம் பண்ண வேண்டும் பிராணோ கி கமாய் करना है और வயல்வெளியில் நம்முடைய நேசரோடு இறங்கி செல்ல வேண்டும் हमारे खेतों में हमारे प्रेमी के साथ उतर चलना है ரட்சிக்கப்பட்ட ஒவ்வொரு தேவ பிள்ளைகள் वो दार पाए हुए प्रत्येक परमेश्वर के प्रजा நீங்கள் உங்களை இருள் அந்தகாரத்திலிருந்து ஆச்சரியமான ஒளிக்கு கொண் வரவழைத்தவருடைய புண்ணியங்களை அறிவிக்கும்படிக்கே தெரிந்து கொள்ளப்பட்டிருக்கிறீர்கள் ஆப் இஸ்லே சுனாயே கே கி ஜிசே ஜிஸ்னே तुम्हें अंधकार से अपने अगम्य ज्योति में विराजमान होने के लिए बुलाया उसकी सद्गुणों की प्रचार करने के लिए बुलाया பாஸ்டர்கள் செய்யட்டும் ஊழியக்காரர் செய்யட்டும் என்று வைக்க கூடாது இஸ்லே ஆப் ऐसा मत सोचे कि पासवान करने दीजिए या कोई सेवक करने दे और वे सेवार्गल वे भी करेंगे அவருடைய முக்கியமான ஊழியம் மந்தையமே கிர ஊழியம் लेकिन उनका महत्वपूर्ण सेवकाई है चरो भेड़ों को चराना ஆனால் ஒவ்வொரு சகோதரன் சகோதரி ஆத்மாக்களை ஆதாயம் பண்ண வேண்டும் लेकिन हम में से हर एक भाई बहन हम प्राणों को मोलना है ஒரு ஆத்மாவை குறித்து நீங்கள் விலை உள்ளவர்களாய் ஒரு ஆத்மாவோட விலை அறிந்தவர்களாய் இருங்கள் प्रत्येक प्राण के प्रति किराए की जानकारी आपको होना चाहिए மனுஷன் உலகம் முழுவதையும் ஆதாயப்படுத்தினாலும் यदि इंसान सारे दुनिया को क्यों ना मोल ले தன் ஆத்மாவை நஷ்டப்படுத்தினால் परंतु अगर अपने प्राण को नुकसान हो அவனுக்கு லாபம் என்ன என்று யோசிக்கிறார் उसके लिए क्या लाभदायक है प्रभु यीशु मसीह ஒரு ஆத்மாவை தராசிலே ஒரு பக்கம் வைத்தால் अगर मान लीजिए तराजू में एक बाजू एक प्राण को रख दिया और बगम मुड़ो उलगतेम வைத்தால் और तराजू के दूसरे बाजू में पूरा विश्व का क्यों ना रख दे यीशु சொல்லுகிறார் அந்த ஒரு ஆத்மா தான் விலை உயர்ந்த लेकिन यीशु कहता कि एक प्राण ही बहुमूल्य है हालेलुया हालेलुया ஒரு ஆத்மாவை குறித்த தரிசனம் இருக்க வேண்டும் एक प्राण के प्रति दर्शनமே होना चाहिए ஒரு ஆத்மாவை குறித்த விலை தெரிய வேண்டும் प्रत्येक प्राण के प्रति दाम हमें पता होना चाहिए நீங்கள் இயேசுவை பற்றி சொல்லாமல் விட்டால் आप अगर यीशु का प्रचार नहीं करेंगे आत्मा नरक तक तो वो प्राण नरक में चले जाएगा यीशु के प्रति सुनना अगर आप यीशु के बारे में उन्हें सुनाएंगे आत्मा मीट के पट परलोक तक वार तो वो प्राण की छुटकारा हासिल होगी और स्वर्ग में शामिल होगी यीशु के प्रति नाम சொல்லுகிற ஒரு எளிய வார்த்தை और यीशु मसीह के बारे में हम बताना चाहिए एक हल्का सा शब्द है और सुविशेष वार्ता एक सुसमाचार की शब्द है அது மிக மிக प्रयोजनमुள்ளது वो बहुत ही लाभदायक है பாதாளத்துக்கு போற ஒரு ஆத்மாவை பரலோகத்துக்கு திருப்ப கூடியது அப்து
लेकर जा रहे एक प्राण को स्वर्ग की ओर फिरा देता है। हालेलुया हालेलुया। और अम्मा उड़े और संभवते नान पढ़ते हैं। एक माजी का एक घटना को मैंने पढ़ा। அந்த அம்மாவுக்கு கண்ணு தெரியாது. ஆனால் அவர்கள் அவங்க பாஸ்டர்கிட்ட வந்து கேட்டாங்களாம், எனக்கு ஒரு பைபிள் வேண்டும். लेकिन उन्होंने उनके पासवान से आकर पूछा, पासवान मुझे एक बाइबल चाहिए. அவர் சொன்னா, உங்களுக்கு கண்ணு தெரியாது, எப்படி நீங்க பைபிள் வாசிப்பீங்க? तो पासवान ने कहा, आपको तो दिखता नहीं, तो आप कहां से बाइबल पढ़ सकते हैं? இல்ல, எனக்கு கண்டிப்பா ஒரு பைபிள் வேணும். नहीं, अवश्य मुझे एक बाइबल दीजिए. சரி, வா கொடுத்தார். ठीक है, दे दिया. உடனே அவர்கள் கேட்டார்கள். तब उन्होंने पूछा, இதிலே யோவான் சுவிசேஷம் 3 அதிகாரம் 16 வசனம் எங்க இருக்கு? पूछा, इस शास्त्र में युगनाराज सुसमाचार का तीसरा अध्याय का 16 वचन कहाँ पर है? एड़ काटना। तब उन्होंने उठाकर दिखाया, लेकिन वो माँ जी देख नहीं सकती थी, उसमें एक निशानी रख दी। अपने कुछ हाल दांडी और कुछ दिनों के बाद अंद पास्टर और कार्य केड़ीपट्टे पासवान ने एक चर्चा सुनकर उन्होंने एक गवाही की लिखित किया है। इन अम्मा इन संजर करांगे ये माँ जी ने क्या की थी? बाइबल எடுத்துட்டு போயிட்டு இஸ் பைபிள் கோ லே கை டெய்லி ஸ்கூல்ல இருந்து பிள்ளைகள் ஈவினிங் ஸ்கூல் விட்டு அப்படியே கும்பலா ஓடி வரும் பொழுது ஹர் தின் ஜப் சாஞ்ச் கி சமய ஸ்கூல் சுட்கர் பச்சே பாஹர் நிகல்தே ஹை இவங்க அங்க போய் நிப்பாங்க தப் யே மா ஜா கர்கே வஹா கடி ஹோதி ஹை பிள்ளைகள் சத்தம் கேட்ட உடனே ஆ ஜேசே பச்சோ கி ஆவாஜ் சுனாய் தேனே லகே சத்தம் போட்டு கூப்பிடுவாரே தப் ஜோர் சே ஆவாஜ் தேகர் புகார்தி ஹை யாராவது ஒரு பிள்ளை வந்து என்ன பாட்டி அப்படினு கேக்கும் கோய் எக் பச்சா ஆகர் பூச்தே ஹை தாதி மா க்யா பாத் ஹை உடனே இந்த அடையாளத்தை அப்படி தரந்து காட்டுவாரே தப் யே தாதி மா ஓ நிஷானி के हिसाब से दिखाती थी योवान 3:16 वासी की काटे अभी चलो और वो बच्चे से विनती करती थी कि यूहन्ना की 3:16 पढ़कर मुझे सुनाइए तब जैसे बच्चा पढ़ाएगी अगर बच्चे सुविशेषण सुन लोगा तब उससे सुसमाचार सुनाने लग जाती नहीं और वो आले रंडाल भी सुनते इंद्रकान इस प्रकार हर दिन कम से कम एक या दो को सुनाती रही सिर्फ वर्ष लागू बहुत साल बीतने के बाद इन अम्मा इन मारी सोल्ली है अनेक क्रिस्तु को अंदर करा ये माजी इस प्रकार सुनाने से कई सारे लोग मसीह में आ चुके थे और उनमें से लगभग 21 जन सेवकाई में आ चुके थे पास्टर ने साक्षी एल दिया और पासवान ने इस सुंदर गवाही को लिखा हालेलुया हालेलुया ரெண்டு கண்களும் தெரியாத அம்மா ऐसी माँ जिनकी दोनों आंख दिखाई नहीं देती थी 21 ஊழியக்காரர்கள் ஆதாயப்படுத்திருக்காங்க 21 सेवक को तैयार की है இன்னும் எத்தனை ஆத்மாக்கள் ஆதாயப்படுத்திருக்காங்க और भी कई सारे प्राणों को कमाई है நமக்கு ரெண்டு கண்களும் நல்லா இருக்கு लेकिन हमारे दोनों आंख सलामत है एक वीडियो பார்க்கிறதுக்கா क्यों चित्र देखने के लिए வேற எதும் பார்த்துட்டு இருக்கா और कुछ देखने के लिए இந்த நல்ல கண்களை வச்சிட்டு நல்ல ஆத்மாலயம் செய்ய வேண்டும் देखिए हमें शानदार दी हुई आंखों से प्राण की कमाई करना है हालेलुया हालेलुया இதே மாதிரி இன்னொரு அம்மாவுடைய சாட்சி கேட்டிருக்கேன் और इसी प्रकार और एक माजी का गवाही मैंने सुना हूं विश्वास உள்ள தாயா और बहुत ही विश्वास रखने वाली ஓடி ஓடி ஆத்மாலயம் செய்வார்கள் दौड़ दौड़ कर प्राणों को मोलती थी और समय और एक्सीडेंट लागी एक बार एक दुर्घटना होने के कारण कालगड़ पहुंच जिनके दोनों पैर खट गए मतलब पड़ गए लाइटांगे अब घर पर बिछौने में पड़ गए अब वीड माडीले இருக்குமா और उनके कोठरी घर थी அவங்க மகنده கேட்டாங்க उन्होंने अपने बेटे से मांग लिया पापा நீ என்னோட கட்டில அந்த ஜன்னல் ஓரமா போட்டு கொடு बेटा मेरे खाट को खिड़की के पास लगा दे அந்த ஜன்னல் ஓரமா படுத்து கொள்வார்கள் और खिड़की के पास में लेट जाती थी கீழ தெருவளிய ஆட்கள் போறத பார்க்கலாம் और नीचे सड़क पर लोगों का आने जाने को देखती रही क्रिश्चियन मैगजीन्स எல்லாம் வாங்கி வச்சிட்டு और क्रिश्चियन पत्रिका लेती थी அலர்க்கற அந்த வசனங்களை கட் பண்ணி வைத்துக்கொள்வார்கள் और वहां के वचन को काट कर रख लेती थी திடீர்னு அப்படியே தூக்கி ரோட்ல போடுவாங்க அச்சானக் கட்டி ہوئی उस पॉट को सड़क पर डाल देती ஆண்டவர் நினைப்பூட்டற வசனங்களை பேப்பர்ல எழுதி அப்படியே சுருட்டி தூக்கி போடுவாங்க பரமேஸ்வர் ஜின் வசனों को याद दिलाता था उन वचनों को कागज में लिख करके बाहर फेंकती थी இப்படி அடிக்கடி பண்ணிட்டே இருந்தாங்க इस प्रकार बारंबार करती रही அப்புறம் சிலர் இவங்கள தேடி வர ஆரம்பிச்சாங்க तब उसके बाद कुछ लोग इन्हें कोच कराने लगे அவங்க வந்து நிறைய சாட்சிகள் சொல்ல ஆரம்பிச்சாங்க और उन्होंने आकर के कई सारे गवाही देने लगे நான் இந்த மாதிரி ஒரு கஷ்டத்தோட போயிட்டு இருந்தேன் कि मैं इस प्रकार एक तकलीफ में गुजर रहा था इन द पेपर விழுந்துச்சு अचानक ये कागज मुझे मिला எடுத்து தரந்த பொழுது அந்த வசனம் என்னை தொட்டது मैंने जब कागज खुला तो ये वचन लिखी हुई वचन मुझे स्पर्श किया இப்படி சொல்லி அவங்க கிட்ட வந்து பிரேயர் பண்ண வந்திருக்காரு इस प्रकार आकर के बताकर उनसे प्रार्थना करने आए ரெண்டு கால்கள் இருந்த பொழுது ஓடியாடி செய்தார்கள் जब उन्हें
दो पैर थे तब दौड़कर भागते हुए सेवकाई निभाई रेंडु काल्गळु इल्ले अब दोनों पैर खड़ गया आनालुम ऊळिय सेरदन अर्थम लेकिन फिर भी उन्होंने अपनी सेवकाई को नहीं छोड़ा आत्मादायम सेदार प्राणों को लगातार कमाती रही नमक्कु नल्ला रेंडु काल्गळ इरुक्किरदु परंतु परमेश्वर ने हमें सलामत दो पैर दिया सेवकाय आत्मादायम सेगरोमा हम क्या यीशु मसीह के लिए प्राणों को कमाते हैं हालेलुया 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 इतनी और संभवங்கள் என் நினைவில் வந்து கொண்டிருக்கிறது कई सारे घटनाएं मेरे स्मरण में आ रहा है चर्चல ஒரு பிரதர் இருக்கிறார் हमारे कलीसिया में एक भाई है எங்க ஊர்ல அந்த ரப்பர் ட்ரீஸ் இருக்கும் ரப்பர் பிளான்டேஷன் हमारे गांव में रबर की झाड़ होते हैं அதிகமான பேர் அங்க வேலை செய்வாங்க और ज्यादा मजदूर वहां पर काम करते हैं இவரும் அந்த மாதிரி வேலை செய்கிறார் इस प्रकार उन्होंने भी वहां पर मजदूरी करते हैं அவர் ஒரு இந்து மார்க்கத்துல இருந்து கிறிஸ்துக்குள் வந்தவ उन्होंने एक हिंदू धर्म से मसीह में आए थे यीशु ரொம்ப நேசிக்கிறார் और यीशु मसीह से बहुत प्रेम करने वाले हैं அவர் ஒரு தீர்மானம் எடுத்துக்கிறார் उन्होंने एक निर्णय लिया था வாரத்துல 3 நாட்கள் என் குடும்பத்துக்கு வேலை செய்வேன் कि सप्ताह में 3 दिन अपने परिवार के लिए काम करूंगा அடுத்த 4 நாட்கள் இயேசுவுக்காய் வேலை செய்வேன் और अगला 4 दिन यीशु के लिए काम करूंगा அப்படி அவர் இன்னைக்கு செஞ்சிட்டே இருக்கிறார் इसी प्रकार आज तक उनकी काम जारी है और बाइबल वास्क्य தெரியார் लेकिन वो बाइबल पढ़ना नहीं जानते सुविशेषम சொல்லுவா लेकिन सुसमाचार सुनाते हैं वो ऊर्களுக்கு போகிறார் और कई सारे गांवों में जाते हैं அவர் போய் சுவிசேஷம் அறிவிக்கிறார் जा करके सुसमाचार सुनाते हैं இடத்துல சுவிசேஷ எதிர்ப்பாளர்கள் அவர் அடித்து இருக்கிறார் और कई इलाकों में सुसमाचार के खिलाफ उठने वाले उसे मार पिटाई भी की है எனக்கு ஒரு வேதனை கிடையாது लेकिन वो कहते हैं मुझे जरा सा भी दर्द नहीं यीशु அந்த வேத அடி எல்லாம் வாங்குறாரு அப்படினு சொல்றாரு क्योंकि वो कहता है जो भी मार मुझ पर गिरता है यीशु मसीह उठा लेते हैं ரெண்டு முறை அவரை விக்கிரக கோயிலுக்குள்ள கொண்டு வச்சு இதெல்லாம் பூசியெல்லாம் விட்டாங்க முகத்துல அவர் தோபார் மூர்த்திக்கு பவன் மேல் லே ஜாக்கர் உஸ்கே சேரா பர் மே சப் லகா தியே அது ரொம்ப போன வருஷம் நவம்பர் மாசத்துல வீடியோஸ்ல எல்லாம் வந்து நீங்க கூட பார்த்திருப்பீங்க அவர் ஏ ஜோ தஸ்வீர் வீடியோ மே ஃபைல் சுகா ஹே ஆப் சப் ஷாயத் தேக்கே பி ஹோங்கே டைம்ஸ் நவ டிவில கூட அத போட்டிருந்தாங்க ஆர் டைம்ஸ் நவ டிவி மே பி இசே பிரஸ்துத் கியா கயா ஹே அப்படி ஊழியம் செய்கிறார் இஸ் பிரகார் சேவகாய் நிபாதே ஹே அவர் பாருங்க இவ்வளவு உபத்திரவம் அனுபவிக்கும் போது இன்னும் இன்னும் ஓடி ஆடி ஊழியம் செய்கிறார் உங்க தேக்கே ஜித்னா ஜாதா தக்லீஃப் ஜெயல்தே ஹே உத்னா ஹி ஜாதா தௌட் தௌட் கர் சேவகாய் நிபாதே ஹே அல்லாஹ்வுலே நாம் கர்த்தருடைய வயல்வெளியிலே என்ன செய்கிறோம் ஹே பிரியோ பதாயே हम परमेश्वर के खेतों में क्या करते हैं நமக்கு இந்த அழகான தோட்டம் மட்டும் போதுமா क्या हमारे लिए एक खूबसूरत बारी या बगीचा काफी है संडे வந்த அழகா தோட்டத்துல அனுபவிச்சிட்டு போய்டா போதுமா सिर्फ बेहतरीन तरीके से रविवार के दिन आकर अनुभव लेकर चले जाते बस சபை ஆகிய அந்த நாலு சவருக்குள்ள உள்ள ஊழியம் எல்லாம் உங்களுக்கு போதுமா அவர் கலிசியா நாம் கே ஏ சார் திவாரன் கே அந்தர் ஹோனே கா அனுபவ கே ஆப்கே லே காஃபி ஹே வெளியே வயல் வழி பி செல்ல வேண்டும் நஹி பாஹர் கேதோ மே ஜானா ஹே ஏசரோடு செல்ல வேண்டும் பிரேமி கே சாத் மில்கர் சல்னா ஹே ஏசர் காக ஆத்மாக்களை ஆதாயம் பண்ணு பிரேமி கே லே பிராணோ கோ மோல்னா ஹே நாம் கடந்து செல்ல வேண்டும் ஹம் நிகல் படனா ஹே ஹல்லேலூயா ஹல்லேலூயா சாது சுந்தர் சிங் வாழ்வில் நடந்த ஒரு சம்பவம் நினைவுக்கு வருகிறது சாது சுந்தர் ஜி கா ஜீவன் கி ஏக கட்னா முஜே ஸ்மரண ஆ ரஹா ஹே ஒரு சின்ன ட்ராக்ட் கொடுக்கிறதுல இருக்கக்கூடிய ஒரு மதிப்பை அது காட்டுகிறது देखिए ட்ராக்ட் देने की सेवका की कुलीनता को गंभीरता को दर्शाता है ஒருமுறை சாது ட்ரெயின்ல போயிட்டு இருக்கும் பொழுது एक बार साधु जी के रेलगाड़ी की यात्रा के दौरान இவர் பக்கத்துல ஒரு பெரிய முரட்டு மனிதன் வந்து உட்கார்ந்தார் उनके बगल में एक कठोर पुरुष आकर बैठा और मिसलला வச்சிட்டு பெரிய ஆளா இருந்தார் और बड़े-बड़े उनके मुस्ते और लंबे व्यक्ति थे கத்த சாது சுந்தர் சிங்கோட பேசினா तब परमेश्वर ने साधु சுந்தர் சிங் से बात किया கையில இருக்கிற புதிய ஏற்பாடு அவனுக்கு கொடு कहा कि तेरे हाथ में तू जो रखा नया नियम को उसके हाथ में दे दे இவர் கொடுக்க ஆசை लेकिन इन्हें देने की चाहत थी பார்த்தா ரொம்ப பயமா இருக்கு लेकिन देखा तो एकदम गंभीर मनुष्य है அவர் கொடுக்கல उन्होंने नहीं दिया திரும்பவும் கர்த்தர் பேசுறார் फिर से परमेश्वर बात करने लगा நேரா இவர் தயங்குறாரு கர்த்தர் போராடுகிறார் इस प्रकार थोड़ी देर तक ये संकोच कर रहे थे लेकिन परमेश्वर से लगातार संघर्ष कर रहे थे அப்ப நினைக்கிறார் அடுத்த ஸ்டேஷன் வரும்போது கொடுத்துட்டு நான் இன்னொரு சீட்ல போய் உட்கார்ந்தறலாம் तब इन्होंने सोचा ठीक है जब अगला स्थानक आए तब मैं इन्हें देकर दूसरा कुर्सी में जाकर के बैठ जाऊं देवन விடவில்லை लेकिन परमेश्वर ने नहीं छोड़ा இப்ப குடு என்று வற்புறுத்துறார் बार-बार उसे जबरन करते रहा कि अभी दे दे इसी वक्त दे दे காவில ஒரே கலக்கமாய் और इनके आत्मा में व्याकुल हो गया अड़ी इल्लामल लेकिन दूसरा कोई उपाय नहीं निकला परवाले तू कुड़ता कुछ भी हो जाए परवाने सोचकर दे दिया अब ये कई लड़ता तब वो व्यक्ति ने अपने हाथ में लिया साधु येरा येरंग पाता और साधु जी का ऊपर से नीचे तक देखा एवळव சின்ன சின்ன துண்டாத கிழிக்க முடியுமோ கிழிக்க ஆரம்பிச்சா और जितना छोटा टुकड़ा टुकड़ा करके फाड़ सकता है उतने ही छोटे-छोटे टुकड़े में फाड़ दिया ओडगर ट्रेन ले जनरल लिया पोट और दौड़ रही रेलगाड़ी
कन्नाड़ी से बाहर फेंक दिया। साधु कुनिंद तलाई नमरामल उकांदु वंडा। लेकिन साधु जी ने अपने झुकी हुई चेहरा को सीधा किए बिगर बैठा हुआ था। आंडोटे कह रहा है, उन्होंने प्रभु से पूछा, ये तो क्या आंडोरे इधर कुड़ के सुनी, हे प्रभु आप क्यों मुझे कहा कि देने, इपड़ी वेस्ट पड़ी पड़ता ने, इन्होंने व्यर्थ निकमा कर दिया। सर अब ये नाटकल पोना, ठीक है थोड़ी दिन बीत गई, कुछ नाटकल आना पड़ेगा, थोड़ी दिन बीतने के बाद साधु काटोलिया पोइट रुकम बोधे, एक दिन जब साधु जी जंगल में होकर के गुजर रहे थे, क्रिस्तव पाठ सत्तम गेट, तब एक ईसाई की गाने की आवाज सुनाई दी, उन्होंने ग्राम तक बोना, तुरंत उस बस्ती में प्रवेश किया, ग्राम में विला कोलम पोट रुकर, और बस्ती में प्रवेश करने पर लगा कि वहां पर त्योहार मना रहे थे, पातो नांगल मक्कल ओडी वंद वरवेटार, और इन्हें देखते ही वहां के प्रजा आकर के इन्हें स्वीकारने लगे, என்னவந்து விசாரித்த பொழுது जब पूछे कि क्या बात है, तो चर्च कटी तब उन्होंने कहा कि हम एक प्रार्थना भवन बनाए हैं, आराधना उस प्रार्थना भवन की समर्पण की आराधना आज जारी है, பெரிய அளவுல கிறிஸ்தவ ஆட்கள் ரொம்ப தொடர்பு கிடையாது, और ज्यादा परमेश्वर के बड़े बड़े दासों का संपर्क में नहीं है, ஆண்டவர் உங்களை கொண்டு வந்துட்டாரு, लेकिन परमेश्वर स्वयं आपको आज यहाँ पर लाया, சந்தோஷமாய் சாதுவை வைத்து அந்த விழாவை நடத்தினார், इस प्रकार कहकर साधु जी के नेतृत्व में त्योहार मना लिए, அந்த சபைக்கு காரணமாய் இருந்த மனிதன் ஒரு சாட்சி சொன்னார், लेकिन उस कलीसिया का कारण करता व्यक्ति ने गवाही दिया, குறிப்பிட்ட ஒரு தேதியை குறிப்பிட்டு एक निर्धारित समय को सूचित कराते हुए, அந்த நாளில் நான் தற்கொலை செய்யும் எண்ணத்தோடு கூட, कहा कि उस फलाना दिन में आत्महत्या करने की प्रयास में था, அந்த ரயில்வே தண்டவாளத்திலே தலை வைத்து சாக வேண்டும் என்று போய் கொண்டிருந்தேன், और रेल पटरी में अपना सिर देकर मरने की कोशिश में था, அப்பொழுது ஒரு ट्रेन அதிலே அப்படியே பாஸ் பண்ணி போனது, तब उस दौरान वहां पर एक रेलगाड़ी गुजर रही थी, அதிலிருந்து பூப்புவா ஏதோ வருவது நான் பார்த்தேன், और वहां से फूल के समान कुछ चीजें गिरते हुए मैंने देखा, இது என்னன்னு பாக்கும்போது துண்டு துண்டு பேப்பர்ஸ் ஆக இருந்தது, और जब मैंने देखा कि ये चीज क्या है तब वो टुकड़े टुकड़े कागज थे, ஒரு துண்டை நான் எடுத்தேன், उनमें से एक टुकड़े को मैंने लिया, அதிலே நித்திய ஜீவன் என்ற ஒரு வார்த்தை இருந்தது, वहां पर एक शब्द लिखा था कि अनंत काल की जीवन, என் உள்ளத்தில் அது சுருக்கென்று அது தட்டினது, और ये शब्द मेरे जीवन को कटकटाने लगे, நான் என் ஜீவனை அழிக்க நினைக்கிறேன், मैंने तो अपने जीवन को नष्ट करने को था, நித்திய ஜீவன் ਨੇ ஒன்னு இருக்குது, लेकिन सनातन जीवन करके एक चीज लिखा था, சரி சாகிறதுக்கு முன்னால இது என்னன்னு தெரிஞ்சிட்டு செத்துறோம், ठीक है मैंने सोचा मरने से पहले ये क्या है जांच करके मर जाऊं, அப்படி கொண்டு இதை கொண்டு தன் நண்பர்கள்ட்டெல்லாம் காட்டி இது என்ன என்னன்னு கேட்டாராம், इस प्रकार उस शब्द को ले जाकर के अपने दोस्तों से पूछताछ किया कि इसका मतलब क्या है, ஒருவர் சொன்னாராம், तब उनमें से एक ने कहा, எனக்கு இது பத்தி தெரியல, मैं इसके बारे में नहीं जानता हूं, கிறிஸ்தவங்க தான் அப்படி நித்திய ஜீவன் சொல்லிட்டு இருப்பாங்க நான் கேட்டிருக்கேன், लेकिन ईसाई लोग बारंबार कहते कि अनंत काल की जीवन मैंने सुना हूं, அப்படியே அவர் ஒரு கிறிஸ்தவன தேடி சென்று, इस प्रकार एक ईसाई व्यक्ति की खोज में जाकर, அவர்கள் இவருக்கு சுவிசேஷம் சொல்லி கொடுத்தார்கள், उन्होंने इस व्यक्ति को सुसमाचार सुनाए, యేసు ஏற்றுக்கொண்டு கர்த்தருடைய சாட்சியாய் மாறி, तब యేసు मसीह को स्वीकार करके उन्होंने परमेश्वर के लिए गवाह बन गए, மலைகள் இருக்கிற அவருடைய கிராமத்திலே சென்று ஆண்டவர் கூலியம் செய்தார், और पहाड़ी इलाका उनके इलाका में जाकर परमेश्वर के लिए सेवकाई निभाई, मैदान इन सभी कटिना, और वहां इस कलीसिया के निर्माण की गई थी, अदुंडे प्रतिष्ठा के साधु सुंदर सिंह आंडवर अंगे कोंडे सेन, और उस कलीसिया के समर्पण दिन के लिए साधु सुंदर सिंह जी को परमेश्वर ने लिया वहां पर पहुंचाया, साक्षी मुड़ी तो साधु इलमिना, और उनके गवाही समाप्ति पर साधु जी खड़े हो गए, और साक्षी मरब करते अवर सुनना, उनके गवाही की दूसरे बाजू को साधु जी ने बताया, अदे कुरिपट्ट नाळे, और उसी ही निर्धारित दिन में, अदे ट्रेन ले, और उसी रेलगाड़ी में, ஆவியானவர் என்னை இருக்க விடாமல், ஆத்மா பரமேஸ்வர் मुझे रहने नहीं दिया, ஏற்பாட்டை அந்த முரட்டு மனிதனுக்கு கொடுக்க வைத்தார், பல்கி नया नियम को उस कठोर व्यक्ति को देने लगाया, கிழித்து தூர எறிந்தார், और उसने उसे फाड़कर चूर-चूर करके फेंका, சின்ன துண்டு பேப்பர், और उनमें से एक टुकड़े कागज, उन्होंने जीवन ही खातिर इसके जीवन की रखवाली की है, ग्रामते यीशु कुल को एक पूरे बस्ती को यीशु में लाया है, हालेलुया हालेलुया, और ट्रैक எடுத்து ஒரு மனுஷனுக்கு கொடுக்கிறது எவ்வளவு பிரயோஜனம், एक ट्रैक से दूसरे व्यक्ति को बांटना क्या ही लाभदायक है, அது இங்க கிரியே செய்யுமா அல்லது வேற ஒரு வனடத்தில் கிரியே செய்யுமா நமக்கு தெரியாது, हम नहीं जानते कि चाहे वह यहां कार्य करे या और कहीं जाकर कार्य करे, ஆனால் நமக்கு கர்த்தர் சொல்லி இருக்கிறார், परंतु परमेश्वर ने हमें कहा है, சுவிசேஷத்தை பிரசங்கியுங்கள், சுசமாச்சார को सुनाइए, பிரசங்கியுங்கள் சொன்னா இந்த மாதிரி பிரசங்கம் மட்டும் நினைச்சிர கூடாது, सुनाने का मतलब आप यह मत सोचो इस प्रकार का संदेश, యేసుడే నచ్చేది சொல்லுங்கள், परंतु యేసు मसीह का शुभ कार्यों को सुनाओ, सुनाओ நண்பர்களுக்கு சொல்லுங்க, अपने दोस्तों
तेश्वर मेल सार्जको वना इवल यार अपने प्रेमी को लिपट कर लगाए हुए जंगल से आने वाली ये है कौन मनवाटी नालाव अनुभव वनांदरत्तिले और दुलिन की चौथा अनुभव है मेरा प्रेमी के साथ जंगल का अनुभव वीटिले नेसरोड घर में प्रेमी के साथ तोटमागे सबैले नेसरोड बगीचे नाम के कलिसिया में प्रेमी के साथ वयलवळियागे अरवडे कळत्तिले नेसरोड और कटनी स्थान कहलाए जाने वाले खेतों में प्रेमी के साथ अनुभव वनांद अनुभव जंगल में प्रेमी के साथ संक्षेप में कहना चाहता हूँ उपद्रव स्थल जंगल यानी तकलीफ भोगने का स्थान मनवाटी वाड़े उपद्रव दुल्लीन के जीवन में समस्या आते हैं पल पल प्रच्ने नाम सन्िक्रो विभिन्न प्रकार की समस्या के सामना करते हैं हमें पशुपड़ हमें पवित्र करवाने हेतु हमें परमेश्वर के राह में अगुवाई करने हेतु विश्वास परीक्षि पार्पे और हमारे विश्वास की परीक्षा की जांच पड़ताल करने हेतु पर्वतले नमक बलने और स्वर्ग में हमारा प्रतिफल को बढ़ाने हेतु पल वे नमक उपद्रव कष्ट अनुमति कई बार हमें उपद्रव या क्लेश दिया जाता है क्रिस्त नाम निमित्त मसीह के नाम के निमित्त सत्य के निमित्त सच्चाई के निमित्त नीति निमित्त धर्म के निमित्त वसन कीपड़ निमित्त वचन का पालन करने के कारण क्रिस्तवन निमित्त और ईसाई बन के रहने के कारण इपड़ी तुनबंग वरुद इस प्रकार जब हमें समस्या आवे अंद वनांदर उस जंगल में भी नेसरुडन पड़क वेंडो प्रेमी के साथ चलने को सीखना हालेलुया हालेलुया अंद वनांदर पादयिले उस जंगली मार्ग में नेसर मेल सार्ंद कोंड नडक्क पड़गिना प्रेमी को लिपट कर जीने को सीखना है निश्चयमाय पोय सेर वेंडिय इडत्तिल वेट्टियाय पोय सेरला तब जरूर जहां पर पहुंचना है वहां जय के साथ पहुंचेंगे शोधने के उपद्रव और संकट समस्या जब एक बाजू में हो अद नडुवले कर्तर पोक्कै उंडुपण्णुगिरवराय इरुक्कार उनके बीच में परमेश्वर हमारे रास्ते को भी खोलते हैं एंदा प्रच्चनै इंदुलैयिलो कोई भी समस्या के येशुवै सार्ंद कोळ्ळुंगे येशु को लिपट लीजिए अंद मनुष्यै कापाट्टुवान इंद मनुष्यै कापाट्टुवान नेनैक्काधींगे वो व्यक्ति मुझे बचाएगा ये व्यक्ति मुझे संभालेगा मत सोचो मनुष्यर मेल सहारा धरुंगे मनुष्य की सहायता मत लीजिए मनुष्यने नंबोदै पार्किलो मनुष्य का सहारा लेने से उत्तम प्रभु कलै नंबोदै पार्किलो हाकिमों पर भरोसा रखने से उत्तम कर्तर मेल बच्चुदलाय इरुप्पदे नलो परमेश्वर पर भरोसा रखना उत्तम है देव पिल्लैये परमेश्वर के जनो मनवाटिये हे दुल्ली उनक्कोरु मनवाळन उंडु तेरे एक दुल्ला है उल्लत्तिन वेदनै नेरत्तिले अवर मेल मात्रम नी सार्ंद कोळ्ळ वेंडुम तेरे दिल की संकट की समय पर केवल उसको लिपट ले उन प्रच्चनै एल्लाम अवरिडत्तिल नी सोल्ल वेंडुम तू अपने तमाम समस्या को उसे बता दे कष्टमान नेरत्तिल कर्तरोड नी तनित्तिरुक्क पोळगे तेरे तकलीफ की समय पर अकेले में परमेश्वर के साथ समय बिता एल्लार्टिम पोय उन न्यायत्त सोल्लि सोल्लि इरुक्कराय और हर किसी के पास जाकर अपने मुकदमा के लिए मत लड़ना அவர்கள் இன்னும் कंफ्यूज பண்ணிக்கொண்டே இருப்பார்கள் और भी तुम्हारी परेशानी को बढ़ा देंगे நீ நீதிமான் என்று உலகத்துக்கெல்லாம் சொல்லிக் கொண்டிருக்க வேண்டிய அவசியம் இல்லை तू जाकर के संसार को अपने आप को धर्मी मत सुनाना நீ கர்த்தருடைய பாதத்தில் காத்திருக்க பழகு பல்கி परमेश्वर के चरणों में बाट जोड़ने का सीख ला அப்பொழுது உன்னுடைய யுத்தத்தை கர்த்தர் எடுத்துக்கொள்வார் परमेश्वर तेरे लिए युद्ध लड़ेगा நீ சும்மா இருப்பாய் கர்த்தருக்காக யுத்தம் பண்ணுவாய் तू चुप रहेगा परमेश्वर तेरे लिए युद्ध लड़ेगा உபத்திரவத்திலே நீ ஜெயமாய் வெளியே வருவாய் और क्लेश के दौरान तू जीत हासिल करके निकलेगा उपद्रव के गुहे से शुद्ध बनाई वेलिए वरुवा उस
क्लेश के गुफा में से तू चौके सोना बनकर निकलेगा अनेक मुंडी इब्रानी वाली बरगले अंद अग्नि चूल्हे ले पोटा उस जमाने में तीन इब्रानी जवानियों को भट्टी पर डाल दिए अवर वंद अग्नि चूल्हे येशु ओड उलाविना रहे आग की कुंड में येशु के साथ में चलते रहे अग्नि चूल्हे में येशु ओड इरुपा जी हां आग की भट्टी में भी येशु तुम्हारे साथ होंगे अग्नि मनम वस्त्रத்தில் கூட வீசாத அளவுக்கு வெளியே கொண்டு வந்தார் आग की आंच तक तुम्हारे वस्त्र में ना पहुंचते हुए येशु तुम्हारे साथ होंगे मनवाटी ए दुली उन वेदनाई நேரத்தில் மனவாளனோடு சாந்து கொள் अपने दर्द के समय अपने दुल्हा के लिपट ले और उन्हें कई विड़ माटा वह तुझे नहीं छोड़ेगा शत्रु विनिष्ठत को ओप कोड़क माटा शत्रु के मर्जी के मुताबिक तुझे होने नहीं देगा अवरोड़े काटपुरावे शत्रु विनिष्ठत को ओपड़क माटा ओके जंगली कबूतर को शत्रु के इच्छा के मुताबिक होने नहीं देगा कुट्टीगळै परिगुडुत्त करडिये पोल अवर उनक्काग पोराडुगिर देवा और बच्चों को कुर्बान किया हुआ बालू के समान तेरे लिए लड़ने वाला परमेश्वर है येशु मेल सांदु कोळ ये येशु को लिपट ले ये கண்ணீரின் பாதையில் வருகிறீர்கள் आज क्या आशु के मार्ग में चल रहे हो पल वेदनेगळ वळियाई वरुगिरींगल क्या दर्दों के ओर गुजर रहे हो एकंगळोडु वंदिरुक्कीरींगल क्या धड़कन के साथ गुजर रहे हो अद ननैक्कु पोळुधु पेरुमूच्चु पेरुमूच्चा वरुदा क्या सोचने पर विलाप करते हो அதில் நீ இயேசுவோடு நட நீ இயேசு के साथ चलने लगो உனக்கு ஜெயம் உண்டு तुम्हारे लिए जय जरूर मिलेगा हालेलुया हालेलुया கடைசியாக ஐந்தாவதாக ஆகீர் பாச்சுவா விஷயம் உன்னத பாட்டு 2 4 வாசி श्रेष्ठ गीत का 2 का 4 पढ़ेंगे என்னை விருந்த சாலைக்கு அழைத்து கொண்டு போனார் मुझे भोज घर में ले गया என் மேல் பரந்த கொடி நேசமே और बहुत फैला हुआ प्रेम हालेलुया हालेलुया என்ன ஆச்சரியமான ஒரு வார்த்தை देखिए क्या ही आश्चर्यजनक இப்போ விருந்து சாலைக்குள் நேசரோடு अब भोजनालय में प्रेमी के साथ இங்க ஒரு வித்தியாசம் यहां पर एक फर्क देखिए இதுவரைக்கும் மனவாட்டி மனவளனை அழைத்து கொண்டு போனால் अब तक दुल्हन दुल्हा को लेकर चलती थी இப்போ மனவாளன் மனவாட்டி அழைத்து கொண்டு लेकिन अब देखिए दूल्हा दुल्हन को ले चल रहा है हालेलुया हालेलुया அப்ப நம்ம வந்து நாம் இயேசுவை நம்முடைய வீட்டுக்கு அழைத்து இயேசுவோடு வாழ்ந்தால் इसलिए अगर हम இயேசு बुलाकर यीशु को हमारे घर पर लेकर जीवन बिताए सबैले येशुओड वाळ्ंदाल अगर कलीसिया में हम येशु के साथ जीवन बिताए आत्मादाय कळत्तिले येशुओड वाळ्ंदाल प्राण को मोलने के मैदान में अगर येशु के साथ हम जीवन बिताए नाटकळिलुम येशुओड वाळ्ंदाल संकट के समय में भी अगर हम येशु के साथ जीवन बिताए इदो शीघ्रमाय वरुगिरेन्नु चोन्नवर वरुवा जिसने कहा कि मैं शीघ्र आने वाला हूं वो आएगा नम्मै अवरोडु सेर्त्तु विरुंदु सालैक्कु अळैत्तु चेल्लुवा हमें अपने संग ले जाएगा और भोजनालय में ले जाएगा हालेलुया हालेलुया என்ன விருந்துசாலை वो कौन सी भोजनालय ஆட்டுக்குட்டியானுடைய கல்யாணம் வந்தது என்று எழுதப்பட்டிருக்கிறது அல்லவா கயா है कि मेमने का विवाह का दिन आ गया है ஆட்டுக்குட்டியானுடைய கல்யாண விருந்துக்கு அழைக்கப்பட்டவர்கள் பாக்கியவான்கள் என்று எழுதியிருக்கிறது அல்லவா लिखा गया है कि धन्य है वे जो मेमने के विवाह में बुलाए गए हो அந்த 7 வருட பரலோக பாக்கியத்திற்காக वो 7 साल की स्वर्ग की सौभाग्यता के लिए மத்தியாயத்தில் இயேசுவோடு சேர்க்கப்படும் பொழுது மத்திய ஆசமான் में जब இயேசு மசீஹ் के साथ मिला लिया जाए 7 ஆண்டுகள் இயேசுவோடு இருக்கின்ற அந்த காரியம்தான் 7 साल இயேசு மசீஹ் के साथ मिलकर जीने का यही अनुभव இந்த உலகம் அந்திகிறிஸ்துவின் கையில் ஒப்புக்கொடுக்கப்படும் ये संसार मसीह विरोधी के हाथ में सौंप दिया जाएगा हम மனவாளன் வரும் பொழுது எடுத்துக்கொள்ளப்பட்டு அவரோடு இருப்போம் परंतु दुल्हा के आगमन में हम उसके साथ उठा लिए जाए और उसके साथ रहेंगे अब हमें विरुद्ध साले काले तो चलो वो अपने दावत में हमें ले जाएगा பிதாவானவர் இயேசுவை கனப்படுத்துவார் பிதா परमेश्वर இயேசு का आदर करेगा இயேசு நம் ஒவ்வொருவரையும் பிதாவுக்கு முன்பாக கொண்டு நிறுத்துவார் और இயேசு மசீஹ் हम में से प्रत्येक को पिता के सामने उपस्थित कराएगा பூமியிலே அறிக்கை பண்ணுகிறவனை நான் பிதாவுக்கு முன்பாக அறிக்கை பண்ணுவேன்னு சொன்னார் அல்லவா பிரபு ने कहा कि जो कोई धरती में मुझे कबूल करे मैं पिता के सामने उन्हें अंगीकार करूंगा கனம் பண்ணுவார் ஆதர் करेगा மகிமையின் பரிசுகளை பங்குகளை நமக்கு தருவார் और महिमा की पुरस्कार इनाम हमें प्रदान करेगा இந்த பெரிய விருந்து 7 வருடங்கள் நடக்கும் और ये बहुत बड़ी दावत 7 साल के लिए होंगे விருந்து சாலைக்கு நம்மை அழைத்து செல்லுவார் और भोजनालय में हमें ले जाएगा அதற்கு தான் மனவாளன் சொல்லுகிறார் இதோ சீக்கிரமாய் इसलिए दूल्हा कहता है कि देख मैं शीघ्र आने वाला
சகோதரனே சகோதரியே பாயோ பெஹனோ உன் வீட்டில் இயேசுவோடு நட तू अपने घर में यीशु के साथ चल सभी यीशु को ओढ़ रहे कलीसिया में यीशु के साथ रहे यीशु का आत्मा दायम बन यीशु के लिए प्राण की कमाई में जुट जा इन वेदना ये लोग यीशु वेल मेल मट्टम सार दो और किसी भी दुख संकट के बीच में सिर्फ यीशु को लिपट ले यीशु वरुण बड़ो दे वन विरंद साले यीशु अपने आगमन में तुझे अपने भोजनालय में ले जाएगा हालेलुया हालेलुया और எழுந்து நின்று கண்களை மூடி கர்த்தரை நோக்கி பார் हम सब खड़े हो जाए और आंखें बंद करें और परमेश्वर की ओर ताकें मनवाड़नो जीवन बिताने का एक सौभाग्य जीवन प्रभु येसु मसीह जल्दी आ रहा है नक्षत्र आसमान के सारे तारों को पार करते हुए येसु के साथ हम भी चले जाएंगे हमें भोजनालय में ले जाना चाहता है प्रभु तेरे आंसुओं को पोछे हालेलुया हालेलुया सूर्य चंद्र नक्षत्र स्वर्ग वीटिल सूर्य चंद्र नक्षत्र स्वर्ग वीटिल पालिंग नदी ओर जीव वृक्ष पालिंग नदी ओर நித்திய வீட்டில் சேர்ந்திட வாஞ்சிக்கிறேன் நித்திய வீட்டில் சேர்ந்திட வாஞ்சிக்கிறேன் என்னே சரே என் ஆத்மநாயகரே வந்திடுவே என்னே சரே மத்தியவானில் ஒரு சில நிமிடங்கள் வாய் திறந்து
मौन अनुभव तीर्मा विनियोग मुलाकात सामर्थ्य हाथ में उतर जाए धन्यवाद अपने
येशुவுக்குள் வர இவர்கள் காரணமாய் இருக்கிறது மத்தீ மே அனுக்கிரகனை இஸ்தமால் கீஜியே ஆசீர்வதியும் ஆண்டவர் ஆசீர்வதி கீஜியே பிரபு ஓ ஹalleluya hallelujah ஆனந்தரமா ஆனந்தங்களே பிரபு ஜெகலி சமயமே உங்களால சார்ந்து கொண்டுகிற கிருபை பொருந்த ஆப்கோ லிஃப்ட் ஹேரனுக்கு அனுக்கிரக பிரதான் கீஜியே மனுஷமேல சார்ந்து நான் தூத்து போக கூடாது ஆண்டவரே மனுஷக்கு சஹார லேக்கரம் ஹார் ந ஜாமா உனக்கு மேல சார்ந்து தூத்து போக கூடாது ஆண்டவரே மனுஷக்கு சஹார லேக்கரம் ஹார் ந ஜாயே बनाने के लिए प्रत्येक अपने गले में लगा लीजिए ये प्रजा तेरी है प्रभु इनके प्राण के प्रिय है प्रभु हमारे दुख के समय तेरे आंखों में आंसू निकलती है मरियम के आंसू को जब तूने देखा यीशु तूने भी आंसू छोड़ा यीशु ने आंसू बहाया नाई गांव की विधवा को जब देखा कहा कि मत रो कहा कि मत रोना प्रभु जब तू घोड़ी को देखा उसे तूने छू लिया उसे तूने छू लिया प्रभु क्या अनोखा प्रेम है प्रभु तेरा अनोखा प्रेम तो मैसेज करेगा अनुग्रह दे हमारे तकलीफ के समय तेरा प्रेम को महसूस करने के लिए अनुग्रह करोधन जय हमारे अनेक समस्या में जीत हासिल करने के लिए विशेष अनुग्रह से हमें भरने के लिए प्रार्थना करते हैं यीशु जल्दी आसमान में आने वाला है हम भी प्रभु आपके साथ मिल जाएंगे प्रभु आप हमें भोजनालय में ले जाएंगे हमारे आंसुओं को पोंछ कर तले में आनंद आनंद हमारे सिर पर रखोगे अनुभव में हम में से प्रत्येक को चलाएंगे वार्ते यीशु का शब्द आते हमारे जीवन का शब्द नहीं यीशु यीशु यानी हमारा हक है हमारा गहरा रिश्ता है हमारे प्राण प्रिय प्रेमी है हमारे अंतरंग को जानने वाला पूरी तरह प्रभु तू हमारा हम तेरे हैं हमें समर्पित करते हैं एक बार हमें समर्पण करते हैं ग्रहण कीजिए अगुवाई कीजिए यीशु के नाम से पिता आमीन आमीन